أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون صدق الله العلي العظيم درس قرآن اور تفسیر قرآن پاک کا جو ہمارا یہ سلسلہ اللہ کے فضل سے چل رہا ہے, اس درس کے اندر اب تک اللہ کے فضل سے سورۃ البقرہ کی گزشتہ ہفتے آیت نمبر 136 تک ہماری باتیں مکمل ہو گئی ہیں, اور اس آیت مبارک تک کی جو وضاحت اور جو باتیں تھیں تفصیل کے ساتھ میں گزشتہ ہفتے تک آپ کے سامنے عرض کی گئیں. آج کی یہ جو ہماری مجلس ہے اس میں دو الگ اور نئی آیات مبارکہ آیت نمبر 137 اور آیت نمبر 138 آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. ان دونوں آیات مبارکہ کے تعلق سے باتیں عرض کریں گے. اللہ رب العزت سے دعا فرمائیں اللہ خود مجھ کو بھی اور آپ تمام حضرات کو ساری باتیں صحیح سے سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرمائے. کھڑکی بند کر دیں. یہ جو دو آیات ہیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 137 اور آیت نمبر 138 جو آج آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے, یہ دونوں ہی آیات مبارکہ ان کا پہلے میں آپ حضرات کے سامنے ترجمہ عرض کر رہا ہوں. ترجمے کو ذرا ذہن نشین فرما لیں اور پھر ترجمے سے فارغ ہونے کے بعد انشاءاللہ ان کے معنی اور مطلب آپ کے سامنے عرض کریں گے. اللہ رب العزت یہاں پر کیا بیان فرما رہے ہیں ذرا آیت کا ترجمہ یاد فرما لیں. اللہ کہہ رہے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, اللہ کہتے ہیں اگر یہ لوگ ایمان لائے اس طرح جس طرح تم ایمان لائے ہو, اگر یہ لوگ ایمان لے آئے اس طرح جس طرح تم ایمان لائے ہو. فقد اهتدوا, اللہ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ پھر یقیناً یہ لوگ ہدایت پا جائیں گے. وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ, اور اگر ان لوگوں نے اس بات کا انکار کر دیا, اس بات سے انہوں نے منہ پھیر لیا, اس بات کو انہوں نے نہیں مانا, فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ, تو پھر ایسی صورت میں یہ اختلاف اور ضد پر ہیں. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ, آگے بیان فرمایا کہ عنقریب اللہ کافی ہے ان کے لیے. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, اور اللہ ساری باتیں سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے. یہ ہے آیت نمبر 137. اس کے ترجمے کا یہ خلاصہ ذرا پھر سنیں, اس کو ذہن نشین فرما لیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ لوگ ایمان لائے, یہ لوگ سے مراد ہیں بطور خاص یہودی اور عیسائی,
क्योंकि अभी जो पिछली आयत हमारी चल रही थी उसमें अल्लाह ने खास तौर से यहूदियों और ईसाइयों को खिताब फरमाया, तो यहां पर असल वही मुराद है, बाकी मक्का के काफिर भी मुराद है इसमें। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर ये काफिर यहूदी ईसाई ईमान लाए, किस तरह ईमान ले आए, जिस तरह तुम लोग ईमान लाए हो। अब यहां पर तुम लोगों से मुराद कौन है, यहां पर तुम से मुराद है अल्लाह के नबी अलैहि सलाम और सहाबाए किराम। तो उनको बयान किया जा रहा है अगर ये लोग मक्का के काफिर यहूदी ईसाई ये तमाम के तमाम अफराद उस तरह ईमान लेकर आए जिस तरह हुजूर और सहाबा का ईमान है, तो फरमाया फकदी तदौ, अगर ये ऐसा मामला करेंगे तो ये हिदायत पा जाएंगे। यानी बिल्कुल सही बात है, अगर इन्होंने ईमान और इस्लाम उस अंदाज में कबूल कर लिया जैसा नबी का और सहाबा का है तो फिर हिदायत में कोई शक शुबा बाकी नहीं बचता। अल्लाह ने कहा फिर हिदायत पर है। वह इन तवल्लव, और अगर ये लोग नहीं मानते, आपकी तरह ईमान नहीं लेकर के आते और ये अपनी मक्कारियों पे कायम है, फइन्नमा हुम फी शिकाक, फिर तो ये जबरदस्ती का जान कर इख्तिलाफ डालना चाह रहे हैं और कोई इनका मकसद नहीं है। फसयफीकहुमुल्लाह, अब आप इनसे ना घबराएं, अब अल्लाह इनके लिए काफी है। फसयफीकहुमुल्लाह, अल्लाह इनके लिए काफी है। वहुवस्समीउल अलीम, अल्लाह सुनने वाला भी है और जानने वाला भी है। तो याद हो गए आयत मुबारक का मजमून, अब जरा आप सुना दें हमें। अल्लाह इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर ये लोग ईमान लाए, ये लोग का मतलब यहूदी और ईसाई तो असल है, बाकी उनके साथ मक्का के काफिर वो भी मुराद है। तो अगर ये लोग ईमान लाए किस तरह, जिस तरह तुम लोग ईमान लाए, अब तुम से मुराद कौन है यहां पर, हुजूर और सहाबा, आप दोनों की जमात यहां पे मुराद है। तो अगर ऐसा ईमान ले आए तो अल्लाह ने कहा कि ये किस चीज पर है, हिदायत पर है, फिर कोई शक नहीं इनकी हिदायत पर होने में। लेकिन अगर ये ऐसा ईमान ना लाए, इस बात से इन्होंने मुंह फेर लिया, इस बात से रूगर्दानी कर ली, चेहरा इस बात से हटा लिया इन्होंने और ऐसा अमल न किया, तो फिर अल्लाह ने फरमाया फिर ये किस चीज में है, इख्तिलाफ में, झगड़े में, जान करके ये यहां पर इख्तिलाफ और झगड़ा पैदा करना चाहते हैं, फिर इनकी कैफियत ये है, फिर आप अब इनको छोड़ दीजिए। फिर आगे अल्लाह ने कहा कि फिर जो ये लोग नहीं ईमान लाएंगे इनके लिए कौन काफी है, अल्लाह काफी है, और अल्लाह सुनने वाला भी है और अल्लाह जानने वाला भी है। ये है यहां पर आयत नंबर 137 सूरतुल बकरा की, जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां बतौर खास जिक्र फरमाया। अब इस आयत मुबारका का ये तो खुलासा था और मजमून था ये जो मैंने आपके सामने अर्ज किया है। अब इस आयत पाक के माना और मतलब के ऊपर आइए कि अल्लाह ने इसमें कितनी अहम बातें बयान फरमा दी, और ये आयत पाक इतनी जबरदस्त आयत है और इतनी, अब जाहिर सी बात है अगर इस हिसाब से लिया जाए तो फिर कुरान की सब आयतें ऐसी हैं, कोई भी आयत किसी से कम नहीं है, लेकिन हमारी छोटी सी अकल में जितनी बातें आ सकती हैं उसके एतबार से ये आयत मुबारक भी अपने माना और मतलब के एतबार से बड़ी अहम है। अल्लाह ने इस आयत में इतना जबरदस्त मजमून बयान फरमाया, कियामत तक आने वाले सैकड़ों फितने, सैकड़ों आलात और सैकड़ों इख्तिलाफात का हल अल्लाह ने इस आयत में जिक्र फरमा दी। हर चीज है इस आयत मुबारक में,
अब कैसे कैसे हैं इस आयत मुबारका में, वो जाहिर सी बात है जब अब हम डिटेल में जाएंगे तो वो चीजें सामने आएंगी। अब हमें जाहिर में तो ऐसा चाहे नजर ना आ रहा हो कि पता नहीं क्या क्या है, लेकिन है बहरहाल मौजूद, होता है ना दुनिया के अंदर भी। मिसाल के तौर पर आपके सामने दस्तरखान पर जब बिरयानी आती है और जब आप हॉट पॉट खोलते हो और वो सामने खूबसूरत चावल खुशबूदार रखे होते और दूसरा खोलते हो उसके अंदर शानदार कबाब शामी कबाब रखे होते, आप कहेंगे अभी तो दर्द शुरू हो रहा है, भूख अभी लगवाएंगे आप, कोई हरज नहीं, थोड़ा मूड फ्रेश रहेगा। तो अगर हमारे सामने ये दोनों चीजें हो तो जो बिरयानी और जो कबाब है जो हमारे सामने तैयार दस्तरखान में रखा है, खुशबुएं भी इंतहा आ रही है उसके अंदर से, लेकिन अब उसमें डाला क्या क्या है वहां पे नजर कुछ नहीं आ रहा, नजर कुछ नहीं आ रहा। उसमें किस कदर आइटम डले हैं उस एक खाने के अंदर, आप अगर उस खाने को एक घंटा पहले देखते तब हमें अंदाजा लगता कि इसकी कैफियत क्या थी। जो औरतें तैयार कर रही होती हैं अपनी प्लेट, उसे देखते तो हमें पता भी नहीं लगता कि ये सारी चीजें हमारे पेट में जाने वाली, कहीं उसमें नमक, कहीं मिर्च होगी, कहीं मसाले होंगे, कहीं आलू टमाटर अलग अलग दुनिया भर की चीज है। बहरहाल बिरयानी का आलू से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये तो नाम इंडिया में है तो बंदा आलू ना याद रखे तो क्या याद रखेगा। हर चीज के अंदर तो सारी चीजें वहां पे मौजूद है, लेकिन जब वो तैयार होकर आई तो हमें कुछ नजर नहीं आता। अब क्या ये कहा जाएगा मौजूद नहीं है इसमें? मौजूद सब कुछ है, हर चीज उसी के अंदर मौजूद है, फेंका उन्होंने किसी चीज को नहीं है, लेकिन वो इतनी खूबसूरती से तैयार कर दी गई है कि अब जब वो हमारे सामने डिश खुल रही है तो हमें तो बस खुशबू ही खुशबू महसूस होती है, हमें पता भी नहीं लग पाता कि कितने खजाने इसके अंदर डाले गए थे, अंदाजा नहीं लग पाता। कभी कभार एक आध चीज किसी के समझ में आ जाए तो बहुत बड़ी बात है, वरना हम सब में जितने मर्द यहां पे बैठे शायद ही कोई ऐसा हो जो सारी उसकी चीजें जानता हो कि क्या क्या चीजें इसमें पड़ी। ये मामला जब ये मखलूक की अल्लाह ने सलाहियतें ऐसी बनाई है तो खालिक का कलाम कैसा होगा? मखलूक की सलाहियतें ऐसी, मखलूक ने एक खाना ऐसा बना दिया कि हम उसमें अकल लगा लगा करके भी सारी चीजें नहीं पता लगा पा रहे, तो खालिक का जो कलाम है जाहिर सी बात है हम जैसे कम अकल कम फहम कम इल्म लोग, हमारे बस की बात नहीं है अल्लाह के कलाम की हर बात को समझना। अलबत्ता हाँ, जो एक आध दो चार बातें पल्ले पड़ जाती हैं हम और आप उसको बस जिक्र कर देते, बाकी तो खुशबूदार दस्तरखान तैयार है, कलामी इलाही का हर लफ्ज अनवार और बरकात से भरा हुआ है, बंदा उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकता और हम उसको सही से समझ भी नहीं सकते। ये तो बस उतनी सी बातें जो कुछ हमें दो चार बातें खाने के बारे में पता लग जाती हैं, आदमी बता देता है ये डला है, ऐसी एक दो बातें कुरान की समझ में आती हैं बता दिया जाता है, वरना हकीकी माना में अल्लाह के कलाम का सही मतलब अल्लाह या उसका नबी ही समझ सकता है, हमारे और आपके बस की बात नहीं। अब ये आयत मुबारक कितनी प्यारी है, अल्लाह ये इरशाद फरमा रहे فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, अल्लाह ने कहा अगर ये ऐसे ईमान लाए जैसे तुम ईमान लाए हो तो फिर ये सही रास्ते पर होगी। क्या मतलब? सबसे पहली बात, अल्लाह यहूदियों को और ईसाइयों को ये कह रहे हैं कि तुम ईमान उस तरह लाना जिस तरह सहाबा ईमान लेकर आए हैं, और सहाबा ईमान कैसे लेकर आए हैं, सहाबा ने अल्लाह के 1,25,000 नबियों में किसी नबी का इनकार किया नहीं किया,
सहाबा में नबी के अलावा जितने 1,25,000 अंबिया हैं, तमाम सहाबा ने तमाम नबियों को माना। अल्लाह कह रहे हैं कि तुम्हें भी अगर सही रास्ते पे होना है तो ईमान ऐसा चाहिए जैसा सहाबा का। माना इन्होंने सारे नबियों को और अमल किया हुजूर की शरीयत पर, ऐसा ईमान लाओगे तो तुम भी कामयाब। ये है मतलब यहां पर आयत मुबारक। ये जो यहूदी और ईसाई हैं, इनको अल्लाह ये तरीका बता रहे हैं कि बातें बहुत सारी तुमसे हो चुकी, अलग अलग अंदाज में अल्लाह ने ईमान की दावत दे दी, लेकिन अब सीधे लफ्जों में समझ लो, अल्लाह के यहां कामयाब जब हो जब ऐसा ईमान लाओ, यानी जैसा हम आपको पिछले हफ्ते समझा चुके कि किसी नबी में कोई फर्क ना करो, तमाम को अल्लाह का बरगुजीदा नबी मानो। तो अगर यहूदी और ईसाई भी ऐसे ईमान ले आए तो वो अल्लाह के यहां क्या हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे, फिर अल्लाह उन्हें भी जन्नत अता फरमा दे। और यही मेयार है, जाहिर सी बात है। उलमा ने यहां पे तहरीर किया है, अल्लाह ने अब तक यहूदियों को अलग अंदाज में समझाया, ईसाइयों को अलग अंदाज में, मक्का के काफिरों को अलग अंदाज में, अल्लाह ने अभी आयत में सबको एक अंदाज में कियामत तक के लिए समझा दिया। अल्लाह ने कहा सारी बातें एक तरफ डालो, मुझे तो तुम्हारा ईमान ऐसा चाहिए जैसे मेरे नबी और नबी पे सहाबा का ईमान, बस ऐसी कैफियत होनी चाहिए। अल्लाह ने एक आइडियल बना के दे दिया, अल्लाह ने एक नमूना बना के दे दिया। फइन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम, अगर ये लोग ईमान लेकर आते हैं सहाबा जैसा, तब ये हिदायत पर होंगे। इससे कितनी बड़ी बात हमें समझ में आई कि सहाबा मेयारे हक हैं, सहाबा मेयारे हक है। जो ये बात कही जाती है कि सहाबा हक का मेयार है, वैसे ही हवाई बात नहीं है। ये सूरतुल बकरा की आयत 137 में अल्लाह का ये इरशाद है कि अगर ये लोग ईमान सहाबा जैसा लेकर आए तब ही अल्लाह के यहां कामयाब होंगे। सहाबा मेयार है हमारे ईमान का। अब आप हजरात जरा इसमें अंदाजा लगा लें, जो बात मैंने आपके सामने अर्ज की है कि कितने लोगों को अल्लाह ने इस जुमले से सही रास्ता दिखा दिया, कितने मजहब और कितने फिरकों की बुनियाद इसी आयत के अंदर उलझना रही कि उन्होंने इस आयत का सही मतलब नहीं समझा, वो अपने रास्ते से गुमराह हो गए। कितनी वाजे आयत मुबारक है। यहूदियों के लिए मतलब निकाल लीजिए कि तुम ईमान लेकर आए हो मूसा पे, लेकिन खाली मूसा को मानने से काम नहीं चलेगा, अब किसको मानना पड़ेगा, हुजूर को। जैसे किसने माना, बोलो भाई, सहाबा का नाम लेने में परेशानी नहीं होनी चाहिए भाई, उन्हीं के सदके में तो सारी चीजें आ रही हैं। हम अब आप सारी, मैं मजाहिब से लेकर फिरकों तक का मसला ही अर्ज करूंगा आपके सामने कि यहूदियों को अल्लाह ने कहा कि तुम मूसा को मानते हो, काम नहीं चलेगा, तुम्हें किसे मानना पड़ेगा, हुजूर को। जैसा किसने माना, सहाबा ने हुजूर को भी माना और हजरते मूसा को भी माना और 1,25,000 नबियों को भी माना। ये मेयार है अल्लाह के यहां पर। ईसाइयों को कहा जा रहा है कि तुम मानते हो किसको, हजरत ईसा को। मानना सही है लेकिन तुम्हें मानना पड़ेगा किसको, हुजूर अली सलाम को भी। जैसे किसने माना, सहाबा ने, तब अल्लाह के यहां तुम कामयाब हो जाओगे। हर एक को अल्लाह एक आइडियल एक नमूना बना करके दे। मक्का के काफिरों को खिताब है कि तुम अल्लाह को मानते हो, अल्लाह पर तो उनका भी ईमान था, लेकिन गैरुल्लाह को भी मानते हो, अल्लाह के अलावा को भी मानते हो, हुजूर को नबी नहीं मानते, तुम कामयाब नहीं हो। कामयाब होना है तो नबी को और अल्लाह को ऐसे मानना पड़ेगा जैसे कौन, सहाबा मानते, कामयाब हो जाओगे। और फिर ये तमाम बातिल मजाहिब के बाद में
अल्लाह अगर हम देखें जितने गुमराह फिरके हैं सबको एक लाइन के अंदर अल्लाह ने जमा फरमा दिया, सबको अल्लाह ने जमा फरमा दिया। कादियानी, कादियानी बदबख्त और मलून क्या कहता है कि हुजूर आखिरी नबी नहीं है, अल्लाह के नबी आखिरी नबी नहीं है। अगर कोई बंदा यह अकीदा रखे वो ईमान वाला नहीं है, क्या कहलाएगा? वो काफिर, बदतर दर्जे का काफिर, इंतहाई बदतर दर्जे का काफिर कहलाएगा। क्यों? वजह क्या है? वजह यह है कि ईमान लाना खाली काफी नहीं, ईमान ऐसा होना चाहिए जैसा किसका है? सहाबा का। और सहाबा ने हुजूर को आखिरी नबी माना माना है, लिहाजा मानना पड़ेगा, नहीं मानोगे तो काफिर करार दिए जाओगे। सहाबा मेयार बना के दिए जा रहे, एक आइडियल, एक नमूना, ऐसी जिंदगी गुजार लो तुम कामयाब हो, ये अकीदे बना लो तुम कामयाब हो, फिर कोई मसला नहीं। फिर कई शरीयत को ले लीजिए, अल्लाह मुखातब बना रहे हैं कि तुम चाहे कितने ही किसी के दीवाने हो फर्क नहीं पड़ेगा, तुम कितने ही किसी के चाहने वाले हो फर्क नहीं पड़ेगा, तुम्हारा ईमान ऐसा होना चाहिए जैसे किसका ईमान था? सहाबा का। तमाम सहाबा ने मिल करके किसको खलीफा बनाया? अबू बकर को हुजूर के बाद। लिहाजा अगर तुम्हें अपने आप को ईमान वाला कहलाना है सहाबा का फैसला मानना पड़ेगा। बात समझ रहे ना बजरा? फइन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। इतनी मजबूत आयत करीमा है कि मैं पढ़ करके हैरान था कि अल्लाह के कलाम की बलावत, अल्लाह के कलाम की खूबसूरती बंदा अंदाजा नहीं लगा सकता कि कैसा यह जुमला अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि हर गुमराह को इस जुमले में गौर करे तो हिदायत आसानी से मिल सकती। कादियानियों का भी मसला इसी में आ रहा है, शिरियत का मसला भी इसी में आ रहा है। नबी अलैहि सलाम का इंतकाल हुआ है, 1.25 लाख के करीब हुजूर के सहाबा ने मिल करके हजरत अबू बकर को खलीफा बनाया। अब अगर कोई आदमी ये कहे कि मैं सहाबा को नहीं मानता, अबू बकर को खलीफा नहीं मानता, तो सहाबा पे एतराज है तो मुसलमान कैसे हो जाएगा? अल्लाह को यहां आयत नंबर 137 के अंदर मेयार बता रहे हैं कि मुझे तो बस सहाबा जैसा ईमान चाहिए और बाकी कदम जारी। अल्लाह ने और कोई डिटेल नहीं जिक्र की कि नमाजी चाहिए, रोजेदार चाहिए, जकात वाले चाहिए, हज वाले चाहिए, अल्लाह कुछ नहीं, मुझे तो सहाबा जैसे चाहिए। मेयार अल्लाह ने आता फरमाया, कितना प्यारा है। इसी तरह आप देखें बहुत सारे फिरके, मौदूदियत ले लीजिए, अहले हदीस ले लीजिए, ये जितने हमारे मुआशरे में बहुत सारे फिरके हो रहे हैं, आप देखें सबके अंदर सहाबा का मेयार होना तस्लीम नहीं, सहाबा का मेयार होना तस्लीम नहीं। सहाबा को नहीं मानते, कोई कहेगा कुरान, कोई कहेगा हदीस, सहाबा का अमल भाई वो नहीं, बस हमारे लिए कुरान हदीस काफी है। अल्लाह फरमा रहे हैं कि कुरान हदीस तो है लेकिन कुरान हदीस को सबसे पहले समझने वाले सहाबा हैं। अगर सहाबा को ही आप ये कह दो कि गलत समझा तो फिर हम कैसे कह देंगे कि हमने आज सही समझा 1400 साल के बाद? सहाबा का अमल। हजरत उमर इब्नुल खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु ने तरावी कितनी रकअत शुरू कराई? 20 रकअत। तो 20 रकअत तरावी को मानो, अल्लाह फरमाए फइन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम। सहाबा जैसा अमल इख्तियार करोगे अल्लाह तुम्हें कबूल फरमा लेगा। पढ़ लो बस 20 रकअत, बात खत्म। कितना अल्लाह ने इसके अंदर फजल का मामला फरमाया और कितना आसान तरीका बताया, इससे आसान नहीं हो सकता था लोगों को समझाने के लिए कि बस मुझे तो ऐसा चाहिए जैसे ये हजरात हैं, ऐसी कैफियत और ऐसा ईमान लेकर आओ। अल्लाह ने कहा मेरे यहां सब कबूल है।
सब चल जाएगा। भी इसको मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं। आप टेलर के पास जाते हैं और टेलर से पूछें अगर आप कि भाई एक तो ये है कि आप हमारा नाप लेकर के कपड़ा सी लो, एक ऑप्शन। अब उसमें क्या होगा, गले का अलग नाप, हाथ का अलग नाप, पैर का अलग नाप, पेट का अलग नाप, हर चीज का अलग अलग नाप टेलर से। और एक ये है कि हम टेलर से कहें कि हम अपना कुर्ता दे रहे हैं इस जैसा बना दो। अकल लगाने की टेलर को जरूरत ही नहीं, दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं। टेलर से कहा तुम्हें फीता नहीं उठाना, तुम्हें स्टेप नहीं उठाना, कुछ मत उठाओ, तुम ये कुर्ता लो और जैसा ये कुर्ता है वैसा बना दो बस, और कुछ नहीं चाहिए। बताएं दोनों तरीकों में आसान किया है, नाप देना या अपना कुर्ता दे देना? कुर्ता दे देना यकीनन आसान है। टेलर भी कहेगा, अगर आप उससे कहें कि ये दो ऑप्शन है, टेलर कहेगा हाँ भाई जल्दी कुर्ता लेकर के आ जा, सबसे आसान है, मैं इसकी कॉपी तैयार कर दूंगा, ये आसान है। अल्लाह ने कहा डिटेल में कब तक तुम समझोगे, कौन कौन सी बात समझोगे, क्या दिमाग में रहे, क्या निकल जाए, क्या बाकी रहे, क्या ना रहे, अल्लाह ने कहा वो सारी चीज है अपनी जगह। अल्लाह ने कहा लो लो एक नमूना ले लो, मैंने नमूना दे दिया सहाबा का, तुम इन जैसे बनकर आ जाओ, तुम कामयाब हो, बस अब उनकी कॉपी कर लो, उन्हें उनकी नकल उतार लो, उन जैसी चीजें इख्तियार कर लो, अल्लाह के यहां पे बंदा कामयाब है। ये तमाम चीजें अल्लाह ने इस आयत पाक के अंदर जिक्र फरमा दी और कियामत तक की इंसानियत को बता दिया कि अल्लाह ने कुरान उतारा है, नबी के फरमान अहादीस मौजूद है और सहाबा की जिंदगी मौजूद है। तमाम चीजों को सामने रख करके अपनी जिंदगी गुजार लेना, कुरान हदीस डायरेक्टली समझ में आना हर बंदे के लिए आसान नहीं है। सहाबा की जिंदगी पढ़ते जाना, जैसा उन्होंने अमल किया है वैसा अमल करते जाना, इंशाअल्लाह जन्नत में पहुंच जाओगे। फकदीत तो अल्लाह फरमा रहे यकीनन तहकीक से वो कामयाब हो जाएगा जिसने इनको कॉपी कर लिया। फइन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। अब हम खुल करके ये बात कह सकते हैं कि सहाबा हमारे लिए हक का मेयार है। बोलो क्या है सहाबा? हाँ, ये अकीदा बस रग रग में आप उतार लें और ये बात आप फिट कर लें अपने जहन के अंदर, फिर इंशाअल्लाह कहीं कोई गलती नहीं होगी और हर चीज हमें समझ में आ जाएगी कि सहाबा हक का मेयार है। अगर ये सहाबा हमारे लिए हक का मेयार है, कोई पूछे कहां से ये बात आप कह रहे हो कि सहाबा हक का मेयार है, तो हम कहेंगे कौन सी सूरत? बोलो भाई सूरतुल बकरा आयत नंबर 137 पहले पारे का आखिरी पेज खोल करके दिखला दीजिए, वहां पर यह आयत मुबारका लिखी है। फइन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। इस आयत से हमारा ये अकीदा साबित होगा। भाई मेरे समझ गए ना आप सारे के सारे? जरा ये आयत करीमा आप अंदाजा लगाएं और आप भी जरा गौर करें कि कितनी अहम है हमारे लिए और अल्लाह ने कितने सारे अकीदों को इसमें जिक्र फरमा दिया, कितनी अच्छी चीज अल्लाह ने हमें अता फरमा दी। अब आप में से बहुत सो के जहन में एक बात भी आ रही होगी कि सहाबा जैसा ईमान अल्लाह ने कहा है कि ले आओ कामयाब हो जाओगे, अब वो कैफियत हमारे अंदर कहां आने वाली है? अभी आप ये सोच रहे होंगे, मैं अभी इंशाल्लाह जवाब दूंगा इसका, ये भी समझाएंगे, अभी बितरतीब चलते रहें। ये इसलिए बता दिया कि कुछ हजरात बिचारी ये सुन करके ना ये थोड़ा घबरा से जाते हैं कि सहाबा जैसा ईमान चाहिए, तो अब भाई जाहिर सी बात है उस मेयार में हम कैसे जा सकते? वो जो क्वालिटी थी उन हजरात की वो तो बहुत आला दर्जे की थी। अब इसका क्या मतलब है वो अभी हम समझाएंगे आपको, अभी आप तरतीब से चलते रहे। तो पहली बात तो मैंने ये बता दी
कि गोया के अल्लाह ने हमें एक नमूना दिया है कि तुम अल्लाह के यहाँ कामयाब होना चाहते हो तो कैसे बनकर आओ सहाबा जैसे। अब सुने यहां एक मजे की बात, एक बंदा हमको मिला दिल्ली में, उससे मुलाकात हुई, मुलाकात होने के बाद बातचीत शुरू हुई। अब वो थे जरा अपडेट वर्जन और जदीद ख्यालात वाले, उनसे जब बातचीत शुरू हुई हमारी, एक हमारे अजीज है उनके घर पे मैं गया हुआ था, बिल्कुल दिल्ली की जाम मस्जिद से वॉकिंग डिस्टेंस पर बिल्कुल थोड़ी सी दूर उनका घर है, वहां हम लोग बैठे थे तो वहीं पे वो आ गए। उन्होंने कहा लीजिए मुलाकात आपकी दोनों की हो गई, जरा अच्छा है। मैंने कहा पता नहीं क्या होगा कि अच्छा है। अब जब वो बैठे ना, उन्होंने बातचीत शुरू की कि खैरियत। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह कि आप किस मकतबे फिक्र से ताल्लुक रखते हैं। मेरे से पूछ कि आप किस मकतबे फिक्र से ताल्लुक रखते हैं। मैंने कहा भाई मैं तो बड़ा सीधा साधा नजरिया रखता हूं कि मेरा जो ताल्लुक है वो नबी और नबी के सहाबा के अकीदे और अमल से, सीधा समझ लो नबी नबी के सहाबा, बस हम तो उनके लकीर के फकीर हैं, जो उन्होंने हमारे सामने करके निकाली हम तो बस कोशिश करते हैं उसकी कॉपी करने की, उसको नकल करने की, बस इतना है हमारा, इससे ज्यादा गहरी बातें तो नहीं जानते, बस ये है। तो कहते हैं कि इसका मतलब कि आप ये समझते हैं कि ईमान के लिए सहाबा हमारे लिए मेयार हैं। मैंने कहा बिल्कुल समझता भी हूं और अकीदा भी है, और अगर कोई ये कहे कि सहाबा कोई मेयार नहीं है तो मेरे हिसाब से कम वो आदमी गुमराह तो जरूर करार दिया जाएगा। आगे के फतवे अलग लगेंगे, वो बाद की बात है, लेकिन उसे गुमराह तो जरूर कहा जाएगा। फिर बोलते हैं कि ये अकीदा कहां से साबित है कि सहाबा मेयार हैं। मैंने फिर ये आयत पढ़ी सूरतुल बकरा आयत 137, फइन आमनु बिमिस्ली मा आमनतुम बिही। अल्लाह ने कहा अगर ये लोग ईमान लाए जैसे तुम लोग लाए हो तो कामयाब हो जाओगे, ये सब कामयाब हो जाएंगे। अब सुने आगे की बात, उन्होंने एक जुमला कहा जिस एतराज का मैं जवाब आपको समझाना चाह रहा हूं ताकि कल को कोई आपके सामने करे तो आपके पास जवाब पहले से मौजूद हो। उनका क्या कहना था, उन्होंने कहा कि यहां पर अल्लाह ने ये फरमाया है कि अगर वो ईमान लाए उस तरह जिस तरह आप ईमान लाए तो वो कामयाब हो जाएंगे। गौर करना उनकी बात पर, उन्होंने कहा कि इसका मतलब है कि जिस वो लोग अगर ईमान लाए उस तरह जिस तरह आप ईमान लाए। मैंने कहा आपका मतलब यहां पर, तो वो फौरन कहते हैं कि आपका मतलब हुजूर अली सलातु वस्सलाम की जाते गिराम, कि जैसे हुजूर अली सलाम ईमान लाए हैं तो अगर ऐसे वो ईमान ले आए तो वो कामयाब हो जाएंगे। कहने लगा कि इसमें सहाबा का जिक्र कहां मौजूद है, सहाबा का जिक्र कहां मौजूद है। तो कल को हो सकता है कि कहीं अगर आप ये आयत पेश करें तो कोई ये मसला खड़ा कर दे कि सहाबा का जिक्र कहां मौजूद है इसमें, तो इसलिए मैं ये तफसील समझा रहा हूं आपको, जरा अब इस बात को गौर से सुन लेना ताकि फिर अगर कोई इस तरह की बात करे तो आप उलझे ना। भाई जो एतराज उसका है वो समझ गए आप जरा, बाहर के अफराद बिल्कुल नहीं, ना हंस रहे ना मुस्कुरा रहे ना गर्दन हिला रहे, अल्लाह के बंदो कुछ तो बताओ के सब समझ गए। एक बार और सुन लीजिए फिर इसका जवाब मैं समझाऊंगा। आयत के अंदर हमने ये बताया कि अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि अगर ये सब ईमान उस तरह लाए जिस तरह कौन ईमान लाए, सहाबा।
असल तर्जमा हमने किया कि जिस तरह तुम ईमान लाए, और तुम का मतलब हुजूर और सहाबा, हमने दोनों को मुराद लिया। तो अल्लाह ने कहा कि फिर ये लोग कामयाब हैं। इससे ये अगर ये तर्जमा करें तो इससे समझ में आता है कि सहाबा मेयार हैं हमारे लिए, यानी सहाबा को कॉपी करना जरूरी है हमारे लिए। लेकिन उन्होंने जो मतलब बताया आयत का, उसमें सहाबा का जिक्र ना वो खत्म हो जाता है, वो स्किप हो गए। कैसे खत्म होता है? यहां पर उन्होंने ये मतलब बताया कि अगर वो ईमान लाए उस तरह जिस तरह आप ईमान लाए हैं तो वो कामयाब हो जाएंगे, और आपसे मुराद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तुम अब मतलब ये हुआ कि नबी जैसा ईमान होगा तो ठीक है, वरना तो नहीं है। तो नबी तो मेयार है ही, इसमें तो किसी को कोई झगड़ा नहीं है। लेकिन सहाबा का जिक्र खत्म हो गया, अब यहां से सहाबा का जिक्र खत्म हो गया। अब जब उन्होंने ये बात रखी ना मेरे सामने, तो मैंने कहा चलो अल्लाह का शुक्र है कि यहां पे इनसे मुलाकात हो गई। हमें पता तो लगा कि ये कहां कहां से बातें निकाल सकते, जब आदमी मिलेगा दूसरों से तो बातें भी पता लग दी। अब हमने उन्हें जो जवाब दिया, जो बात समझाई, वो आप भी जरा समझ लें, आसान है। आयत के जो अल्फाज है ना, जरा इसको नोट करें अपने जहन में। अल्लाह फरमा रहे फइन आमनू, बोलो भाई, इसका तर्जमा है अगर वो ईमान लाए। क्या तर्जमा? बिमिसली, उस जैसा। मा आमन तुम, जैसा तुम लेकर आए। अब सारा जो मसला है ना वो मा आमन तुम के अंदर है। ये समझाना चाह रहा हूं। हमने क्या मतलब निकाला? जैसा, अरे बोलिए आगे का तर्जमा, जैसा सहाबा से पहले वाला जो है तुम वाला जो लफ्ज है ना वो जरा नोट करें। तुम का मतलब फिर ये है हुजूर और सहाबा। तो हमने क्या मतलब निकाला? मा आमन तुम का के जैसा तुम ईमान लेकर आए, और तुम से मुराद कौन? हुजूर और सहाबा। और उन्होंने क्या मतलब निकाला? बिमिसली मा आमन तुम, जैसा आप ईमान लाए, और आप से मुराद हुजूर अलैहिस्सलाम। अब तो समझ में आ गए। अब ये जो लफ्ज है ना आमन्तुम, आमन्तुम, इसके अंदर जो ये लफ्ज लगा हुआ है आमन्तुम, अगर यहां पर होता आमन्ता, क्या होता? आमन्ता, तो फिर इसका तर्जमा होता कि आप ईमान लेकर के आए। बोलो क्या होता? आमनता, आप ईमान लेकर आए। आमन तुम ईमान लेकर के आए। अब ये तुम जो है ना, ये उर्दू वाला तुम नहीं है, ये इत्तेफाक है कि यहां पे तुम का तर्जमा तुम से हो रहा है। कभी हम सोचेंगे ये तू और तुम अरबी में भी चलता है, ये अरबी का है लेकिन तर्जमा यहां हो रहा है। तो अगर किसी एक बंदी का ईमान वाला होना बताना है तो उसके लिए लफ्ज आएगा आमनता, और अगर कई सारे लोगों का ईमान वाला होना बताना है तो उसके लिए लफ्ज आएगा आमनतुम। अब यहां अल्लाह ने आमनता फरमाया या आमनतुम फरमाया, पता ये लगा यहां किसी एक ईमान वाले का जिक्र नहीं है, यहां पर ईमान वालों की पूरी जमात का जिक्र है। किसी एक का जिक्र नहीं है, पूरी जमात का जिक्र है। अगर सिर्फ यहां पर हुजूर की जात मुराद होती
तो आमन तुम ना होता बल्कि क्या होता आमनता, लेकिन अल्लाह ने यहां पर आमन तुम फरमाया, इसका मतलब ही है कि तुम सारे के सारे ईमान। समझ गए आप हजरत? अच्छा, आमनता इसका क्या मतलब बताया मैंने, आप ईमान लाए। इसी तरह आपने कलमों में पढ़ा होगा आमन्तु बिल्लाही, वहां आमन्तु उसका तर्जमा होता है मैं ईमान लाया। आमन्तु, आमन्तु का मतलब है मैं ईमान लाया, आमन्ता का मतलब है आप ईमान लाए, आमन्तुम का मतलब है तुम सब ईमान लाए। भाई मेरे समझ रहे हैं ना सब? ये फर्क है अरबी जबान का और ये अकीदे का मसला है, इसलिए मैं बारीकी से समझा रहा हूं, वरना इतनी गिज्जे की यहां जरूरत नहीं थी, क्योंकि ये हमारे अकीदे से जुड़ी हुई आयत है, इसलिए हमें इसको समझना जरूरी है हमारे लिए। तो ये अल्फाज हैं अलग अलग अरबी जबान के, तो अगर कहीं पर खाली इतना हो आमनता तो तर्जमा क्या होगा आप ईमान लाए, कहीं अगर हो आमन्तु तो मैं ईमान लाया, और कहीं अगर हो आमन्तुम तुम सब ईमान लाए, ये अरबी जबान है। एक है सामने वाला तो आमनता, सामने वाले बहुत सारे तीन या तीन से ज्यादा हैं तो आमन्तुम, और अगर एक और तीन के बीच में है दो बंदे सामने ईमान वाले, उनके लिए अलग लफ्ज है, उनके लिए फिर अलग लफ्ज है, उनके लिए अरबी में आएगा आमन्तुमा, अब फिर लफ्ज बदल जाएगा। सामने वाला एक बंदा आमनता, सामने वाले दो बंदे आमन्तुमा, सामने वाले तीन या तीन से अनलिमिट कितने हो आमन्तु, और अगर अपने बारे में कह रहे हैं तो आमन्तु, और अगर हम सब के मानो कि हम सब ईमान लाए तो फिर होगा आमन्ना, फिर क्या हो जाएगा आमन्ना। आ गई ना अरबी पूरी तरह से? तो दोहराइए इस बात को, ताकि कहीं भी अगर कोई हमें गलत ये नजरिए वाला मिले और कोई इसके अंदर जरा सा भी शक शुबा करे, हम इलाज मुकम्मल करें उसका, पूरा हमारे पास में सारे अपने पास में प्रिकॉशन जितने भी है वो सारे पहले आदमी को रखने चाहिए, हिफाजत की चीज है। तो अब क्या क्या मतलब हुआ है यहां पर, हमने ये बताया सामने अगर एक है तो क्या बोलेंगे, सब बोलो भाई आमन्ता, सामने दो बंदे हैं तो क्या बोलेंगे आमन्तुमा, सामने कई सारे हैं तो क्या बोलेंगे आमन्तुम, और अगर अपने बारे में कहना है तो क्या बोलेंगे आमन्तु, और अगर हम सबके बारे में बोलना है तो आमन्ना, अब क्या हो जाएगा आमन्ना। अब यहां क्या है आमन्तुम, अल्लाह फरमा रहे फइन आमनु बिमिस्लिमा आमन्तुम, अब बताइए यहां पे एक है या कई सारे होंगे, कई सारे होंगे, अगर सिर्फ हुजूर की जात होती यहां पर तो क्या लफ्ज होना था आमनता, लेकिन अल्लाह ने आमनता नहीं फरमाया, अल्लाह ने आमन्तुम फरमाया, अल्लाह ने बता दिया कि सिर्फ नबी की जात नहीं, क्योंकि नबी की जात की तो सिफात बहुत आला है, नबी के साथ साथ कौन है सहाबा भी हैं, कि सहाबा जैसा ईमान लाओगे तो कामयाब होगे। अब ये मसला खत्म हो गया, अब ये पूरी आयत हमारे सामने आ गई है फइन आमनु बिमिस्लिमा आमन्तुम बिही, अगर ये ईमान लाने वाले ऐसा ईमान लेकर आए जैसे सहाबा का है तो फिर वो बंदे कामयाब हो जाए। अकीदा पुख्ता हो गया समझ रहा तू,
अब चलें आगे, अब अगली बात पर आइए। अब अपना मसला हल करें। अब एक हमारे लिए थोड़ा सा मसला हो रहा है, हमारे बहुत सारे भाई ये मायूस हो रहे हैं कि वो क्वालिटी कैसे आएगी हमारे अंदर, क्योंकि अल्लाह ने ये कह दिया साहबा जैसा चाहिए। अब वो क्वालिटी हम कहां से लाएं? अब इसका जरा मतलब समझिए कि साहबा जैसा जो कहा गया है इसका क्या मतलब है, इसको जरा समझ लें आप हजरात, फिर इंशाल्लाह ये मसला और खुल जाएगा। इसका मतलब ये है, अल्लाह ने ये फरमाया कि अगर ईमान लाने वाला सहाबा जैसा ईमान लाए, अब सहाबा जैसे का मतलब ये है जिन जिन बातों पर, ये मेरे अल्फाज याद कीजिएगा, सहाबा जैसे ईमान का क्या मतलब है, जिन जिन बातों पर सहाबा का ईमान है, ये अल्फाज याद करें। क्या कहा? उन बातों पर उसी तरह ईमान लाना जिस तरह उन बातों पर सहाबा ईमान लाए, ये मतलब है सहाबा जैसे ईमान का। अभी मैं मिसालें दे के समझाऊंगा, अल्फाज नोट कर लें या जहन में बिठा लें। मैंने क्या कहा? जिन जिन बातों पर किसका ईमान है? सहाबा का। उन बातों पर उसी तरह ईमान लाओ जिस तरह कौन ईमान लाए? सहाबा। ये मतलब है सहाबा जैसे ईमान का। जिन जिन बातों पर सहाबा का ईमान था उन बातों पे हमारा भी ईमान होना चाहिए। किन बातों पे सहाबा का ईमान था? अब यही चीजें यहूदियों से कहा जा रहा है, सहाबा हजरत मूसा को भी नबी मानते थे, हुजूर को भी नबी मानते थे, तो जब दोनों पे सहाबा का ईमान है तो भी दोनों पे लेकर आ जाओ। जिन जिन बातों पे सहाबा का ईमान है, तो सहाबा का ईमान किसी खास नबी पे है या सारे नबियों पर है? सारे नबियों पर है, तो उन सारे पे ईमान लेकर के आ जाओ। और जिस जिस तरह सहाबा ईमान लाए थे उस तरह ईमान लाओ। इसको समझने के लिए एक दूसरी मिसाल, सहाबा ने तमाम नबियों को नबी माना लेकिन साथ में सारे नबियों को इंसान माना। सहाबा ने नबियों को नबी माना और नबी होने के साथ साथ क्या माना? इंसान माना। कोई भी सहाबी ऐसा नहीं हुआ जिसने ये कहा हो कि मैं नबी को नबी तो मानता हूं लेकिन ये इंसान नहीं है, ये इंसान से हटके कोई अलग ताकत है, ऐसा किसी सहाबा का अकीदा नहीं था। दोनों बातें आ गई इसके अंदर, सहाबा ने तमाम नबियों को नबी माना, हम भी तमाम नबियों को नबी माने, और जिस तरह सहाबा ने नबियों को नबी माना उसी तरह हम भी उन नबियों को नबी माने। तो सहाबा ने नबियों को नबी किस तरह माना? इंसान कहते हुए माना। लिहाजा हमें भी चाहिए तमाम नबियों को नबी माने, क्या कहते हुए? इंसान कहते हुए। यह मतलब है। अब कोई मुश्किल नहीं है मसला बिल्कुल आसान हो गया। अब सहाबा जैसे ईमान का मतलब समझ में आ गया। अब जाहिर सी बात है यहां पे वो इखलास मुराद नहीं जो सहाबा के अंदर था, वो तो बहुत आला दर्जे की चीज है, या वो जो कुव्वत ईमानी थी वो एक अलग चीज है, लेकिन सहाबा जैसे का मतलब ये है कि सहाबा ने जो जो अकीदा बनाया वो अकीदा तुम बनाओ, सहाबा ने जो जो अकीदा जिस तरह बनाया उसी तरह वो अकीदा तुम भी बना लो, तो सहाबा जैसा ईमान मान लिया जाए। सहाबा जैसे ईमान का मफहूम समझ गए सब?
अब दोहराइए इसे, सहाबा ने तमाम नबियों को नबी माना माना, और नबी होने के साथ साथ किस तरह नबी माना, इंसान होते हुए। अब अगर कोई आदमी तमाम नबियों को नबी ना माने, वो बंदा भी सहाबा जैसे ईमान वाला नहीं, जैसे यहूदी और ईसाई तमाम नबियों को नहीं मानते, सहाबा जैसे नहीं। या तमाम नबियों को नबी तो माने लेकिन उस तरह ना माने जैसे सहाबा ने माना। सहाबा ने कैसे माना, इंसान होते हुए। अब कोई बेचारा ये कहने लगे कि नहीं इंसान नहीं, वो कोई अलग से पावर थे, जैसे कौन, हमारे हरे हरे भाई, समझ रहे हैं ना। तो वहां पर वो तमाम नबियों को नबी मानते, तमाम नबियों को नबी माना उन्होंने, लेकिन उन्होंने क्या कर दिया, जिस तरह सहाबा ने नबियों को नबी माना इंसान कहते हुए, उस तरह नहीं माना, उन्होंने नबी को इंसान से ऊंचे दर्जे की चीज कह दिया कि ये तो नूर है, ये इंसान नहीं हो सकते। तो ये चीज भी गलत है। अल्लाह ने कहा कि दोनों चीजें होंगी तब बंदा मुकम्मल कामयाब होगा। बात समझ रहे हैं आप जरा, इसी तरह और लीजिए मिसाल, और समझ में आएगा। सहाबा का ईमान सारे फरिश्तों पर था, सारे फरिश्तों पर सहाबा किराम का ईमान था। अब सहाबा ने फरिश्तों को माना, तो अब अगर हमें कामयाब होना है तो हमें किस के ऊपर ईमान लाना पड़ेगा, फरिश्तों पर। ईमान का मतलब यह है कि मानना पड़ेगा कि फरिश्ते मौजूद हैं, अल्लाह की मखलूक है, क्योंकि सहाबा का था फरिश्तों पर ईमान। अब लेकिन खाली ये कहना काफी नहीं है कि फरिश्ते मौजूद हैं, फरिश्तों को उस तरह से मानना पड़ेगा जिस तरह से किसने माना, सहाबा ने। अब अगर फरिश्तों को तो माने लेकिन उस अंदाज में ना माने तो भी बंदा गुमराह है। जैसे मक्का के काफिर दो तरह के थे, कुछ काफिर तो ये कहते थे कि फरिश्ते होते ही नहीं है, कुछ काफिरों का नजरिया ये था, और कुछ काफिरों का नजरिया ये था कि फरिश्ते मौजूद हैं, होते हैं फरिश्ते, लेकिन फरिश्ते होने के बाद वो ये कहते थे कि ये अल्लाह की बेटियां हैं, नऊज़ु बिल्लाह। फरिश्तों को अल्लाह की औलाद कहते थे, बेटियां। अब जो मक्का के काफिर ये कह रहे हैं फरिश्ते हैं ही नहीं, वो भी सहाबा जैसे ईमान वाले नहीं है। क्यों नहीं हो सकते, इसलिए नहीं कि सहाबा फरिश्तों को मानते हैं या नहीं मानते, मानते हैं। तो फरिश्तों का इनकार करने वाला जाहिर सी बात है हिदायत पर नहीं हो सकता। अच्छा, फरिश्तों को मान के उन्हें अल्लाह की बेटियां कहने वाला वो बंदा भी हिदायत पर नहीं हो सकता, क्योंकि यहां पर सहाबा ने फरिश्तों को तो माना लेकिन उन्हें अल्लाह की बेटियां नहीं माना। तो हिदायत पर होना है तो फरिश्तों को मानो, और उस तरह मानो जैसे फरिश्तों को सहाबा ने माना, यानी उन्होंने कहा कि ये अल्लाह की मखलूक है, बेटियां नहीं है। तो अगर कोई ये अकीदा बनाएगा तो वो सही है, और बेटियां कहेगा तो फिर गुमराह हो जाए, फिर गलत है। तो ये मतलब है, फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। आप जरा गौर करें कि इस आयत मुबारका में अल्लाह ने किस कदर इल्म की बातें और किस कदर गहराई वाली बातें बयान फरमा रखी। ये जो बातें हम सारी सुन रहे हैं किस कदर हमारे अकीदे के लिए अहम और जरूरी है। इसी तरह जो हमने आपको शुरू में बताया था
कि अगर कोई आदमी हुजूर को मानता है तो हुजूर को सहाबा ने माना, लेकिन हुजूर पर सहाबा ने ईमान जो लाए वो किस तरह लाए, इस तरह लाए कि सहाबा ने हुजूर को माना और आखिरी नबी होते हुए माना। हुजूर को नबी माना और कैसे माना, आखिरी नबी होते हुए माना। अब अगर कोई आदमी ये कहता है कि हुजूर पर मेरा ईमान है लेकिन मैं हुजूर को आखिरी नबी नहीं मानता, तो ये बंदा भी गुमराह कहलाएगा, क्योंकि इसने नबी को माना लेकिन उस तरह से नहीं माना जिस तरह सहाबा ने नबी को नबी माना था, फिर गुमराह हो जाएगा। तो ये अल्लाह ने हमें और आपको जो आयत अता फरमाई है और जो ये मजमून है इस आयत मुबारका का, अल्लाह का फजल है और अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने इतने छोटे से लफ्ज में हमें और आपको ईमान का सारा मेयार बता दिया, जो ये इस मजलिस में मैंने आपके सामने अर्ज कर दिया। भाई बातें सारी याद हो गई या नहीं हो गई? ये आज की बातें हैं तो थोड़ी मंतिकी अंदाज की, लेकिन हैं ईमान के लिए बड़ी जरूरी हिज्जे वाली बातें हैं, लेकिन अगर इन्हें छोड़ दें तो जाहिर सी बातें फिर अकीदे की वजाहत नहीं हो पाती है। तो इन बातों को इसलिए हम खोल करके बता रहे हैं ताकि अकीदा हमारा मुकम्मल तरीके पर महफूज रहे, ताकि हम इन बारे में कोई गलती ना करने पाए। उसके बाद ये तो पहला मतलब था इस आयत पाक का जो ये आपने सुना। अब आइए दूसरे मतलब पर, दूसरे मफहूम पर आयत मुबारक के। पहले इसे आप जरा मुझे खुलासा सुना दें, मुझे तसल्ली हो जाएगी, फिर दूसरा शुरू करूंगा आपके सामने। अल्लाह ने यहां पर क्या बात इरशाद फरमाई? सबसे पहले कहा कि अगर ये लोग ईमान लाए किस तरह, जिस तरह, सब बोलना भाई ताकि याद हो जाए, जिस तरह सहाबा ईमान लाए तो क्या हो जाएंगे, कामयाब हो जाएंगे। इस पर मैंने अर्ज किया आपके सामने कि अल्लाह ने हमें नमूना दिया कि हमारे लिए मेयारे हक कौन है, सहाबा है, कि जैसा इनका मामला है वैसा तुम बना लो, अल्लाह के यहां कामयाब हो जाओगे। उसके बाद मैंने अर्ज किया आपके सामने के सहाबा जैसे ईमान का मतलब क्या है, वो बताया कि जैसे का मतलब ये है कि जिन जिन बातों पर किसका ईमान था, सहाबा का, और जिस जिस तरह ईमान था। बस ये दो बातें याद रखना, जिन जिन बातों पर सहाबा का ईमान था और जिस जिस तरह का, उस तरह अगर हमने ईमान कबूल कर लिया तो बंदा हिदायत पा जाए। कहिए पूरा जुमला, सब नहीं बोल रहे, कैसी आवाज है? अगर अभी मैं निकाह कबूल कराऊं ना तो फिर देखना कैसे करेंगे। जरा जोर से बताएं, तो ये हमारी पूरी बात हो गई। जिन जिन बातों पर जिस जिस तरह सहाबा का ईमान था, उन उन बातों पर उसी तरह हमारे लिए ईमान लाना जरूरी है, तब हम कहलाएंगे हिदायत पर, वरना तो गुमराह। अच्छा, ये यहां पर अगर कोई ये नुक्ता निकाले कि यहां पर तो सिर्फ ये कहा कि हुजूर जैसा ईमान, तो उसका जवाब मैंने कहा कि नहीं, खाली हुजूर वाला मकसद नहीं हो सकता यहां पर, क्योंकि अगर सिर्फ नबी की जात मुराद होती तो लफ्ज क्या आना था, आमनता, लेकिन अल्लाह ने क्या फरमाया, आमनतुम, और इसका मतलब पूरी जमात होती है, एक बंदा नहीं होता, इससे सहाबा का मेयार होना साफ हो गया। दूसरा मतलब, दूसरा मतलब यहां पर बड़ी प्यारी बात उलमा ने लिखी है तफसीर की किताबों में, बिल्कुल हटके एक नया मजमून फरमाया, यहूदियों से और ईसाइयों से इनके बारे में अल्लाह ये कह रहे हैं कि अगर ये अपनी किताबों पर
अब वो पिछला मतलब ना बिल्कुल जरा साइड में कर लेना, अब ये दोनों तार टच नहीं होने चाहिए वरना तो करंट कहीं से कहीं जाएगा, वो मतलब फिर इधर उधर हो जाएगा। अब बिल्कुल नया मतलब है ये, एक मतलब तो आयत का वो सुन लिया आपने जो पढ़ा, आज तक हमने भी यही पढ़ा था। ये आप हजरात की बरकत है, अल्लाह आप लोगों को भी जजाए खैर दे के आपकी बरकत से हमें भी बहुत सारी बातें सीखने को मिलती। जब मुताला किया तो ये बात नहीं सामने आई है, तफसीर की किताबों के अंदर मौजूद है। क्या लिखा है आयत का दूसरा मतलब ये है कि अल्लाह ये फरमा रहे हैं कि यहूदी और ईसाई अगर ये अपनी किताबों पर उस तरह ईमान ले आते जिस तरह सहाबा कुरान पर लाए हैं तो फिर ये हुजूर के ऊपर भी ईमान ले आते। ये मतलब बिल्कुल अलग हो गए। फइन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही, अगर ये लोग ईमान ले आते अपनी किताबों पे तौरात और इंजील पर किस तरह जिस तरह सहाबा कुरान पर लाए हैं तो फिर ये लोग भी हुजूर को नबी मान लेते अगर ये अपनी किताबों पर ईमान ले आते जैसे सहाबा कुरान पे लाए। अब ये बिल्कुल एक नया मतलब है। क्या मतलब निकल रहा है यहां पे जरा समझिए। सहाबा ने जब कुरान के ऊपर ईमान ले आए तो कोई कॉम्प्रोमाइज किया कुरान से भी, चाहे जनाब उनकी उनकी जाने चली गई या उन्हें कितनी बड़ी कुर्बानियां पेश करनी पड़ी, जब सहाबा ने एक बार नबी का कलीमा पढ़ लिया फिर दुनिया की कोई ताकत कुरान के ऊपर कोई आयत तो दूर एक हर्फ के ऊपर अमल से नहीं रोक सकी। कितना ही नागवार गुजरा, हर चीज के ऊपर अमल करके दिखाया, हर चीज पर। शराब कितनी ही महबूब थी उनको, कितनी पसंदीदा थी, लेकिन जिस दिन ऐलान हुआ है मदीनतुल मुनव्वरा में कि शराब हराम है, सहाबी फरमाते हैं कि मदीना की गलियों के अंदर नालियों के अंदर पानी और कीचड़ से ज्यादा शराब बह रही थी। तोड़ तोड़ करके फेंक दिए मटके सहाबा ने कि जिस दिन आयत उतरी है हराम होने की अब चाहे जान चली जाए हाथ नहीं लगा सकते इसे। उनकी जिंदगियां अटकी हुई थी शराब पे, शराब के बगैर उनके लम्हात नहीं गुजरते थे। आयत उतरी कितनी महबूब है, लात मार दी नालियों में बहा दिया, सारे मदीना की नालियों में शराब बनी। अल्लाह कह रहे हैं जैसे ये सहाबा कुरान को मानते दिलो जान से, अगर ये यहूदी और ईसाई अपनी किताबों को मानते तो ये हुजूर पर ईमान जरूर लेकर के आते। और क्यों लेकर के आते, वजह आपको सबको पता है, आप माशाल्लाह से सैकड़ों बार ये बात सुन चुके हैं कि तौरात में इंजील में जबूर में कोई सी भी किताब उठा लो मेरे नबी की सारी अलामतें मौजूद हैं, हुजूर का नाम तक मौजूद है, हुजूर का शहर तक मौजूद है। और हुजूर तो हुजूर अल्लाह के नबी के जो सहाबा हैं अबू बकर और उमर, इन तक की सिफात तौरात और इंजील के अंदर मौजूद है, इन तक की मौजूद है। तो अल्लाह कह रहे हैं कि ये यहूदी और ईसाई इतने बदबख्त हैं, ये कुरान को तो क्या मानेंगे, अगर ये अपनी किताब ही को मान लेते तो इन्हें समझाने की जरूरत ना पड़ती, बगैर समझाए ईमान लेकर के आते, क्योंकि सब लिखा है तौरात में और इंजील में। लेकिन लिखा होने के बावजूद ये हुजूर के ऊपर ईमान नहीं लेकर के आ रहे, इसका मतलब तो ये हुआ कि इनका ईमान ना तौरात पे है और ना इंजील पे, ही अपनी किताबों को नहीं मानते, कुरान को तो क्या मान लेंगे। भाई मेरे समझ गए हैं नहीं, ये बिल्कुल अलग मतलब, ये अलग दुनिया, वो दूसरा मजमून चल रहा था, वहां अल्लाह मियार बना के सहाबा का दे रहे थे और यहां पे ये दूसरा मतलब है।
कि अगर ये अपनी किताबों ही पर ईमान सही से ले आए तब भी ये हुजूर को मानने के लिए मजबूर हो जाएंगे और मानना पड़ेगा, क्योंकि सारी चीजें उनके अंदर पहले से लिखी हुई है। فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِي تَدَوْ یہ ہے یہ آیت مبارکہ کا ٹکڑا کہ اگر یہ ایمان ایسا لائیں جیسے یہ صحابہ ایمان لائیں تو ہدایت پا جائیں گے وَإِنْ تَوَلَّوْ فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ اور اگر نہ مانیں اور نہ سدھریں تو پھر یہ ضد ہے ان کی اختلاف ڈالنا ہی مقصد ہے ہٹ دھرمی ہے اس کے علاوہ کچھ اور نہیں کہا جا سکتا پھر آخر میں اللہ نے فرما دیا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهِ میرے نبی اب آپ فکر نہ کرنا آپ فکر نہ کرنا جتنے طریقے ان کو ایمان لانے کے ہو سکتے تھے آپ خود بھی سن رہے ہیں سارے حضرات یہاں پر کب سے اللہ کتنی آیتوں میں کتنی طرح انہیں سمجھا چکے کتنی طرح ہر انداز کے اندر سمجھا کے دیکھ لیا اور یہاں یہ آخری جملہ اللہ نے کہہ دیا کہ بس ساری باتیں ختم تم صحابہ کو کاپی کر لو اب اس کے بعد بھی اگر تمہاری کھوپڑی میں نہیں آ رہا تو اللہ نے فرمایا نبی اب آپ ان سے نہ گھبرائیں ان سے نہ ڈریں اب ان کو چھوڑیں اور مجھے چھوڑیں اب اللہ ان سے نمٹنے کے لیے کافی اب میں نمٹوں اللہ خود فرما رہا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اللہ کافی ہے ان کے لیے تو اللہ کے نبی کو تسلی دی جا رہی ہے چاروں طرف یہودیوں نے گھیر رکھا ہے چاروں طرف عیسائی ہیں چاروں طرف کافر ہیں وہ ایمان لانے کو تیار نہیں ہے مسلمان ہونے کو تیار نہیں تو حضور کو تسلی ہے نبی آپ مت گھبرانا آپ مایوس مت ہونا آپ نے اپنا کام کر دیا ہر طرح سے بات پہنچا دی اب اللہ ان سے نمٹ لے گا اللہ کافی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ یہ اللہ کا وعدہ اور جناب اللہ نے اپنا وعدہ پورا بھی حضوری کی زندگی میں کر کے دکھایا یہ جو یہودی اور عیسائی تھے جو ایمان لانے والے تھے وہ ایمان لے کر کے آگے لیکن جو نہیں مانے اللہ نے ان سے نمٹ لیا کہ کیا ہوا ہے ان کا جو ان کے قبیلے تھے وہاں پہ مدینۃ المنورہ میں بنو قریظہ بنو نظیر کسی کو ختم کر دیا گیا کسی کو وہاں سے نکال دیا گیا اور کسی کو جلا وطن کر دیا گیا سب کو نکال کر کے باہر کر دیا گیا اور جو کچھ بچی کسی کسر تھی وہ اللہ کے نبی کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوری فرما دی سب کا بوری بستر باندھ کے کہ نکل جاؤ اب کبھی زندگی میں یا نظر مت آنا سب کو روانہ کر دی حضرت عمر نے جب ان کے بوری باندھی تو پتا ہے کیا کہتے تھے یہاں پہ تو ہمیں حضور نے رکھا تھا حضور نے انہیں آبادیوں سے نکلوا کے باہر نکال دیا تھا الگ رہو جا کے حضرت عمر نے انہیں وہاں سے بھی بھگایا کہ یہاں سے بھی نکلو تم یہاں بھی رہنے کے قابل تو حضرت عمر کو کہتے تھے کہ حضور نے رکھا ہے اور آپ نکلوا رہے ہیں حضرت عمر فرماتے تھے کہ مجھے زیادہ پتا ہے میرے نبی کیا چاہتے تھے حضور کی منشا یہی تھی لہذا چپ چاپ نکل جاؤ ورنہ خیریت نہیں بیچاروں کو ایسے نکلنا پڑا ہے جو آج یہ سب مل کے آپ کے خلاف کھڑے یہ وجہ تھی لیکن اللہ کا قرآن اس دن بھی یہ کہہ رہا تھا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اور یہ آیت آج بھی موجود ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اللہ سارے دشمنوں کے لیے کافی ہے اللہ سب دشمنوں سے نمٹ لے گا لیکن کاش کہ وہ شرط ہے بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ وہ کوالٹی اپنے اندر پیدا کریں وہ جذبہ وہ ہمت پیدا کریں جو صحابہ کی اندر ایمانی کیفیت تھی معیار وہی فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اللہ نے یہ یہاں جملہ فرمایا آخر میں کہا وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اللہ ہر بات کو سننے والا ہے ہر بات کو جاننے والا ہے یہ جملہ یہاں اللہ کیوں کہہ رہے ہیں اللہ تو سننے والا ہے اللہ جاننے والا ہے پتہ ہی ہے لیکن یہاں پہ یہ بات کہنے کی ضرورت کیا پیش آئی یہودی اور عیسائی چھپ چھپ کے اللہ کے نبی کے خلاف میٹنگ کرتے تھے
छुप छुप करके, और एक बंदे को ना गेट पे खड़ा करते थे कि दीवारों के कान होते हैं ना, कि कभी कोई कान लगा के सुन ले। अल्लाह ने कहा जालिमों कितनों को खड़ा कर लो तुम, वह हुआ समीर, नबी चाहे ना सुने लेकिन अल्लाह सुन रहा है, अल्लाह सुन रहा है। तुम करो मशवरा यहां पे, कितनी पब्लिक बाहर खड़ी कर लो, अल्लाह ने तो सुन लिया ना, तुम्हारा मशवरा खत्म होगा, उधर जिब्राइल आके हुजूर को सब बता देंगे ये बिल पास हुआ है। वह हुआ समी, अल्लाह सुन रहा है। अल आलीम, अल्लाह जानने वाला भी है। उलमा ने इस पे भी अजीब बात लिखी कि तुम अगर जबान ना भी चलाओ, अगर जबान चलाओगे अल्लाह बात सुनेगा, जबान ना चला करके अगर दिल दिल के अंदर तुम चाले बनाओगे और हुजूर की मुखालफत की चाले चलोगे, अल्लाह समी भी है, अल्लाह अलीम भी है, बोलोगे तो अल्लाह सुन लेगा, नहीं बोलोगे दिल दिल में बातें बनाओगे और दिल में हुजूर के खिलाफ करोगे, अल्लाह वो दिल की बातों को जान लेगा। लिहाजा तुम अल्लाह की पकड़ से नहीं बच सकते, तुम अल्लाह की गिरफ्त में आओगे और नबी के खिलाफ तुम्हारी कोई तदबीर कामयाब नहीं हो सकती। वह हुआ समीउल अलीम, अल्लाह ने कहा अल्लाह सुनने वाला भी है जानने वाला भी है। अब अल्लाह की कितनी सारी सिफातें, उसमें से ये सिर्फ दो जिक्र की गई, समी और अलीम। वजह यहां आपने समझ ली, क्या वजह है कि यहां पे उनके मशवरे होते थे, अल्लाह ने कहा ये मत सोचना कोई नहीं सुन रहा, अल्लाह है सुनने वाला। अल आलीम, तुम जबान ना भी चलाओ, दिल में भी अगर हरकतें करोगे अल्लाह तुम्हारे दिलों को भी जानने वाला है। ये है सूरतुल बकरा की आयत 137, 137। इरादा था 138 भी पढ़ने का लेकिन वक्त हमारा मुकम्मल हो गया, तो 137वीं आयत अल्लाह के फजल से आज हमने पढ़ ली। इसमें जो अकीदे हैं और जो बुनियादी बातें हैं, कितनी अहम हैं ये आज की बातें हमारे लिए, सब हमने जिक्र कर दी है। अल्लाह से दुआ फरमाए, अल्लाह खुद मुझको भी और आप तमाम के तमाम हजरात को इन तमाम सही अकीदों पे जमे रहने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह हम सब का खातिमा सही अकीदे पे भी फरमा दे, और कियामत के दिन अल्लाह हम सब को सहाबा के खादिमों ही में अशर फरमा दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आपके सवालात हैं ये भी माशाल्लाह बड़े जखीम होते हैं और बड़े इल्मी भी होते हैं। सवालात के बारे में एक बात ये जहन में रखा करें कि ये जो हमने इतने सारे तरीके शुरू कर रखे हैं माशाल्लाह से, बयानात में मुस्तकिल तौर पे इसका अलग से हिस्सा होता है, सवाल के जवाब दिए जाते हैं। उसके अलावा किसी को अगर सवाल पूछना हो, कोई बात मालूम करनी हो, तो फिर वो व्हाट्सएप के ग्रुप्स हैं उसके ऊपर आप अपना सवाल लिख करके भेजें, वहाँ पर उसका जवाब दे दिया जाता है, वहाँ पर जवाब आते हैं। तो माशाल्लाह लोग बहुत सारे वहाँ से जुड़े हुए हैं, तो एक तरीका तो ये दर्स के अंदर पूछने का है, दूसरा तरीका उन ग्रुप्स के अंदर शामिल होकर के फिर वहाँ से आप अपने सवाल लिखें, उसके जवाब आते हैं। उसी में तीसरा तरीका, कभी कभी महीने भर के करीब कुछ वक्त के बाद एक YouTube पर लाइव प्रोग्राम कर लिया जाता है, उसमें जितने लोगों के अहम सवाल होते हैं कुछ के जवाब WhatsApp पे दे दिए जाते हैं, कुछ के जवाब लाइव बयान में दे दिए जाते हैं। कल ही को है इंशाल्लाह, कल को भी रात में लाइव बयान है, उसमें भी आपके जो सवालात हैं जो वहाँ ग्रुप्स के अंदर पूछे गए उनके जवाब दे दिए जाएंगे, वो भी एक तरीका होता है। उसके अलावा शनिचर वाले दिन रात में मुलाकात का सिलसिला रहता है, हर शनिचर में, यानी शनिचर का मतलब समझ रहे हैं ना, बार सैटरडे, तो ये जो होता है यौमुस्सब्त शंबा, सारी जबानों में क्या पता कौन किस जबान का माहिर हो, तो ये जो
सनीचर का दिन होता है, इसमें रात को 9 बजे से लेकर 10 बजे तक बाकायदा तौर पर आप मिल करके भी पूछ सकते हैं, किसी को कोई बात करनी हो, कोई बात पूछनी हो, तो वो एक घंटा हर हफ्ते इस दिन सनीचर वाले दिन रहता है रात के 9 से 10। नई बस्ती है बहट अड्डे से के नजदीक ही, वहां पर मस्जिद है मोती मस्जिद के नाम से, वहां पर ये मुलाकात का सिलसिला सनीचर वाले दिन होता है। किसी को पूछना हो कुछ और तो वो वहां से भी पूछ सकते हैं। लेकिन एक दरख्वास्त मैं ये करूंगा कि ये सारे तरीके आप इख्तियार करें, लेकिन मोबाइल पर कॉल करके ज्यादा ना पूछा करें, इसकी दरख्वास्त है बतौर खास। हम ये सारी चीजें कर रहे हैं, सारी चीजें सवाल जवाब सारे मरहले, लेकिन ये जो कॉल वाला सिस्टम है इसको जरा सा नजरअंदाज करें। वजह उसकी ये है कि आप हजरात देख ही रहे हैं कि ये सारी चीजें जो बातें आप सुन रहे हैं, आपके लिए तैयारी करना, इन सब चीजों को इकट्ठा करना, खाली एक बयान नहीं है, पूरे हफ्ते में 3-4 प्रोग्राम होते हैं, उन सब की तैयारी, फिर मदरसे के काम और ये सारी चीजें, फिर अलग से सवाल जवाब, वो सारे मरहले, बड़ा वक्त दरकार होता है। अब अगर हम सारी कॉल अटेंड करें ना, तो फिर कई घंटे चाहिए दिन में, नहीं कर सकते। अभी मैंने कल की एक लड़के से गिनवाई कॉल, मैंने कहा जरा टोटल गिनो कितनी आई है, तो सुबह से लेकर के रात तक जब मैं फारिग हुआ बयान से, उस वक्त तक की कॉलों की तादाद थी 51। अगर वो सारी 51 कॉल अटेंड की जाएंगी तो जाहिर सी बात है आप जरा मुझे ये बताइए कि फिर कितने घंटे उसके लिए अलग से चाहिए होंगे। अच्छा, उसमें बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं किसी कि वो चीजें हम इस तरह से भी पूछ सकते हैं, यहां पर लिख करके पूछ सकते हैं, ग्रुप्स पर पूछ सकते हैं, वहां सनीचर में मुलाकात की मजलिस है वहां पूछ सकते हैं, तो लेकिन वो एक फोन की आदत है, आदमी एकदम कॉल उठाता है और लगा देता है, और ना उठे ना दोबारा, अजी मुफ्ती साहब तो फोन ही नहीं उठाते, फिर नाराज भी हो जाते हैं। तो खुदा के वास्ते अल्लाह के फजल से आप ही हजरात की खिदमत की तैयारी करते हैं, हम कोई अलग से बिजनेस नहीं कर रहे, हम कोई अलग से कारोबार नहीं कर रहे कि उसकी वजह से ना उठा रहे, ये आप ही के लिए तैयारियां रहती हैं, उसी वजह से नहीं उठा पाते। तो हमें भी चाहिए कि हम उस चीज को जरा नजरअंदाज करें, और जो ये तरीके हैं ना इनको फॉलो करें, इसमें आपके मसाइल का जवाब भी मिलेगा। आप ये 3-4 तरीके इनमें से कोई सा भी इख्तियार करें, आपको भी परेशानी नहीं, हमें भी नहीं, और इंशाल्लाह घर बैठे आपको आपका जवाब हासिल हो जाएगा। मिलके ही पूछना है तो वहां सनीचर का दिन मैंने बताया, वहां आके 9 से 10 वहां पूछ सकते। तो अगर हम लोग इन बातों का ख्याल रखेंगे तो आपके लिए भी आसानी रहेगी, मेरे लिए भी। बाकी फोन मना नहीं है करना, कोई करना चाहे करे, लेकिन ना उठे तो नाराज मत होना। अब ये वजह मैंने बता दी आपको कि इस कैफियत के अंदर अगर सारी अटेंड की जाए तो फिर बड़ा एक मरहला हो जाता है। तो इसलिए ये मैंने कहा कि हमारे बहुत सारे भाई अच्छा नहीं समझते, नाराज होते, तो नाराजगी वाली कैफियत नहीं होनी चाहिए, हमें माजूर समझें और इसमें दरगुजर का मामला कर दिया करें। अब जो आपके आज के हैं जरा ये सुन लें, पहला पूछ रहे हैं बच्चे के गाल पे मारना कैसा है, बच्चा हो या बीवी हो, खाली बच्चे का पूछ लिया, और बीवी के जो कहते हैं कि मारूंगा भी खींच के, और ये सहारनपुरी जबान में तो एक लफ्ज बोला जाता है जो मारने से ज्यादा तकलीफ पहुंचाता है। अभी कुछ दिन पहले लफ्ज सुना हमने यहां पे, थप्पड़ मारने को बोलते ताड़ा मारना, ताड़ा मारूंगा, ये लफ्ज इतना खतरनाक है, किसी के आप थप्पड़ मारो ना इतनी तकलीफ नहीं होगी जितनी इस लफ्ज से हो जाती। तो थप्पड़ जो है ना ये किसी के भी नहीं होना चाहिए, चेहरे पे किसी को भी मारना मना है, ये बहुत खास चीज है, पूरे बदन की सबसे काबिले इज्जत चीज है, इसलिए चेहरे पे नहीं मारना चाहिए, चाहे बच्चा हो या बीवी हो या कोई खादिम हो या कोई भी हो, A to Z कोई भी हो, कभी भी चेहरे पे किसी के ना मारा करें। सलाम करने का तरीका और मुसाफे का, सलाम का तरीका अस्सलामु अलैकुम, इतना तो कहा ही करें और ये सही से कहा करें, बाकी आगे का भी अगर वक्त हो वरहमतुल्लाहि वबरकातु तो अगर वक्त हो तो वो भी कह लें, लेकिन अगर जल्दी में है तो कम से कम अस्सलामु अलैकुम तो इतना जरूर कहा करें, तो फिर ये इंशाअल्लाह सुन्नत अदा हो जाएगी।
और मुसाफे का तरीका मुसाफा करने के अंदर खाली उंगलियां से उंगलियां नहीं बल्कि हथेली से हथेली मिलानी चाहिए, वो असल तरीका है, तो उसके मुताबिक मुसाफा अदा हो जाएगा। इस कुर्ता पायजामा सुन्नत लिबास, क्या कुर्ता पायजामा सुन्नत लिबास है? बिल्कुल है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से सहाबा से कुर्ता तो साबित है, कुर्ते की कैफियत भी साबित है कि वो कुर्ता कहां तक होता था, आस्तीन गट्टों तक होती थी, वो लंबाई के अंदर घुटने से नीचे टखने के आसपास तक होता था, ये सारी सिफत है, आगे गिरेबान होता था, ये सब चीजें मौजूद है कुर्ते के बारे में और बेशुमार जगहों पे ये चीज आती है। अब कोई ये ना कहे कि वो शर्ट भी हो सकती है, तो शर्ट नहीं, क्योंकि वो घुटने से भी आगे की लंबाई उसकी जिक्र की जाती है, इतनी लंबी शर्ट कोई नहीं पहनता, तो जाहिर सी बात है वो कुर्ता ही होगा। अब कुर्ता होने के बाद पायजामा, पायजामा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं पहना, आपने हमेशा तहबंद का इस्तेमाल किया, आपने पसंद फरमाया, आपने को ला करके सहाबी ने हदिया दिया, हुजूर ने उसे कबूल करके अपने पास रखा, तो आपने उसे अच्छा लगा, लेकिन आप पहन नहीं सके, आपका इंतकाल हो गया, तो आपके पास आया था, आपने पसंद भी किया था, तो इसलिए बेशक कहा जा सकता है कि सुन्नत है। बाकी जो लिबास के लिए जरूरी चीज है, क्या जरूरी है कि बदन के सतर का डिजाइन ना पता लगे, वो भी कुर्ते पजामे के अंदर हो जाता है, वो भी सिफत हासिल है। बदन की बेहयाई ना हो, वो भी कुर्ते पजामे के अंदर मौजूद है। तो जो शरई लिबास की बातें हैं वो सारी इसके अंदर पाई जाती हैं, तो इसलिए भी कहा जाएगा कि ये बिल्कुल शरई और सुन्नती लिबास है, क्योंकि इसमें सारी सिफतें मौजूद हैं। अब पैंट शर्ट के अंदर कितने ही कुछ हो, लेकिन जाहिर सी बात है जब आदमी उसमें झुकेगा, बदन पे जोर पड़ेगा, उसमें सारे आज़ा जाहिर होंगे। जीन्स की तो बात बहुत दूर की, पैंट भी अगर है तब भी वहां पर कम से कम पीछे के जो कूले हैं वो तो जाहिर होंगे, उसका डिजाइन सारी कौम को नजर आएगा, तो वो सारी चीज है जो महसूस होगी, ये शरीयत पसंद नहीं करती। अब कुर्ते के अंदर क्या है कि वो कुर्ता आ जाएगा तो वो सतर के ऊपर अगर कपड़ा टाइट भी है तो छुप जाएगा, तो जाहिर सी बात है इसलिए इसको। बाकी पैंट शर्ट नाजायज या हराम में नहीं है, लेकिन मैं ये कहा करता हूं कि अगर आपको कहीं अपने प्रोफेशन में पहननी है तो कभी पहन लें, लेकिन कुर्ते पजामे का भी मामूल रखें, क्योंकि हमारा इस्लामी लिबास है, इसको भी बंदे को इख्तियार करना चाहिए। पूछा है, मैं हर वक्त सोचती रहती हूं, हर वक्त मरने के लिए दिल करता है, मैं क्या करूं? अल्लाह रहम फरमाए। भाई मरना तो है ही, मरने के लिए दिल करने की क्या जरूरत है, मरना तो है ही, जो जिंदगी है ना उसको सही से जी लो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक, ताकि मरने के बाद सुकून मिले। तो मरना तो है ही, जब वक्त आएगा मौत आ जाएगी, हम दुनिया से चले जाएंगे, लेकिन जो वक्त है कम से कम उसे अल्लाह की मर्जी के मुताबिक गुजारें। इज इट ट्रू इन तसव्वुफ शेख इज मोर रेस्पेक्टेड देन पेरेंट्स? पूछा है कि क्या तसव्वुफ के अंदर शेख का मकाम मां बाप से भी बड़ा होता है? अब जरा सुन ले, सबसे बड़ा मकाम होता है मां बाप का, मां बाप से आगे किसी का नहीं है दुनिया में। अल्लाह और नबी का और उन हजरात का दर्जा अलग है, दुनिया के अंदर मां बाप से बड़ा अब किसी का नहीं है। मां बाप के बाद नंबर आता है उस्ताद का, टीचर है आपके, उनका अदब एहतराम, उनकी इज्जत, उनके बाद नंबर आता है शेख का, जिससे हम अपनी इसलाह करा रहे हैं, जिससे हमारा ताल्लुक है। लेकिन दुनिया आजकल उल्टी चल रही है, शेख को नंबर वन बना दे दे, वो नंबर एक पर, उसके बाद देंगे उस्ताद को, और मां बाप को तो सुनते ही कोई नहीं, उनको बिल्कुल थर्ड पे डाल लगा। ये बिल्कुल उल्टी तरतीब है, सही तरतीब यही है, नंबर एक पे मां बाप, नंबर दो उस्ताद, और फिर नंबर तीन शेख। ये तरतीब हमें इख्तियार करनी चाहिए। इशराक की नमाज, चाश की नमाज, अवाबीन और ताज्जुद की नमाज चार चार रकत से पढ़ सकते हैं या नहीं? जिस कमरे में टीवी रखा है उसमें नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं?
देखिए ये सारी नमाजें इशराक की है, चाश की है। अगर कोई बंदा दो दो रकत करके पढ़ना चाहे वो भी पढ़ सकता है, चार पढ़ना चाहे वो भी पढ़ सकता है, कोई शरीयत ने इजाजत दी है। रात में तहज्जुद है, दो दो करके पढ़नी है वो भी इजाजत है, चार करके पढ़नी है वो भी इजाजत है। लेकिन असल ये है कि पढ़ने की कोशिश करें, पढ़ने की कोशिश, चाहे दो दो करके पढ़ लें, चाहे चार चार करके पढ़ लें, तब भी हर सूरत में हमारी नमाज हो जाएगी। लेकिन निजाम और कोशिश ये करनी चाहिए कि हम पढ़ लें, किसी भी तरह उसको अदा कर दिया करें। और कमरे में टीवी है, नमाज हो जाएगी या नहीं? नमाज हो जाएगी। नहीं चल रहा है, बंद है, तो नमाज हम अदा कर सकते हैं। और तस्वीरें हैं तो जाहिर सी बात है फिर मकरूह तहरीमी हो जाएगी। तो टीवी वाले बाकी ये पूछना चाहिए ना कि टीवी रखने का क्या हुक्म है, रख के नमाज हो जाएगी या नहीं? टीवी रख नहीं घर में सही नहीं है, उसे रख क्यों रखा है, उसे निकाल के बाहर करें। अगर लिपस्टिक लगी हुई है और नमाज पढ़ ली तो नमाज हो जाएगी या नहीं? लिपस्टिक ना जाए, जाए नमाज कतरे में पड़ जाए। आगे पूछा है लिपस्टिक लगी हुई है और गुस्ल किया तो क्या गुस्ल हो जाएगा? अगर किसी ने लिपस्टिक वुजू और गुस्ल के बाद लगाई है और फिर नमाज पढ़ी तो नमाज हो जाएगी। लेकिन अगर वुजू या गुस्ल से पहले लिपस्टिक लगाई और फिर वुजू और गुस्ल किया और लिपस्टिक को साफ नहीं किया तो वुजू और गुस्ल नहीं होगा, क्योंकि पानी काल तक नहीं पहुंच पाता है। व्हाट इज द रियलिटी ऑफ मैजिक, कैन मैजिक किल एनीवन? जादू की क्या हकीकत है, क्या जादू किसी की जान ले सकता है? जादू की हकीकत यह है कि जादू होता है, हकीकी है, यह कोई फर्जी चीज नहीं है। लेकिन जादू मौत दे दे किसी को, मौत तो अपने वक्त पर आएगी जो अल्लाह ने लिख रखा है, मौत देना उसके इख्तियार में नहीं है। जादू का हो जाना तो है हकीकत, यानी हो सकता है किसी पे जादू का असर हो जाए, क्योंकि उसमें शैतानों से मदद ली जाती है, शैतान जाके किसी को परेशान कर दे तो यही जादू है, तो ये तो हो सकता है। लेकिन मौत जादू दे दे ऐसा नहीं है, मौत आएगी जब अपना वक्त होगा, उससे पहले मौत नहीं आ सकती। वो कौन सी इबादत है जो जन्नत में भी बाकी रहेगी? यहां तो की नहीं जा रही, जन्नत में भी इबादतें ढूंढ रहे भाई, यहां कर लो सारी इबादत, जन्नत में मौज ही मौज है, मौज भी तो एक इबादत है, वो जन्नत में करेंगे चल के, वहां के लिए मजे हैं, अल्लाह ने वहां सारे के सारे मजे रखे हुए हैं। तो बाकी ये है कि जन्नत के अंदर अल्लाह ने इबादत कौन सी रखी है, वहां नमाज वमाज तो ये सारी चीजें सब खत्म है, सब माफ है। वहां अगर कुछ है तो सिर्फ जिक्रुल्लाह, अल्लाह का जिक्र, ये है जन्नत में। जिक्रुल्लाह का मतलब यानी लाजिम नहीं होगा लोगों पे कि जिक्र करो बैठ के, ये नहीं होगा। हाँ, लेकिन ये जरूर होगा कि बंदे खुद ही से अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की बड़ाई, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये जन्नती कहते रहा करेंगे, तो ये ऐसी चीज है जो जन्नत में भी बाकी रहेगी। तो इसलिए यहां जबान पे कसरत से जिक्रुल्लाह रखा करें। Is there any easy way to learn Quran at the age of 37 years? 37 साल की उम्र में कुरान सीखने का आसान तरीका, 37 हो या 67 या 77, कुछ ही हो या 97, कुछ ही हो हमारी उम्र, हर उम्र में कुरान सीखने का तरीका है और आसान तरीका है। लेकिन शर्त यह है, वक्त आपको निकालना पड़ेगा, वक्त तो निकालना ही पड़ेगा। ऐसा कोई तरीका नहीं है कि वक्त निकाले बगैर हासिल हो जाए। आप में से जो बड़ी उम्र का है और वक्त निकाल सकता हो कुरान सीखने के लिए, फिर वो हमें बताए, फिर कैसे सीखना है उसे, इंशाल्लाह उसके मुताबिक हम मशवरा देंगे कहाँ के हैं, कहाँ सीखते हैं, कहाँ सीख सकते हैं। लोगों के अलग अलग हालात के अतबार से राय दी जा सकती है, लेकिन पहले हम इतना तैयार हो जाएं कि हाँ हम वक्त निकालेंगे। तो वक्त अगर निकल जाए तो फिर इंशाल्लाह सीखना बिल्कुल मुमकिन है, और पूछें तो हम इंशाल्लाह फिर तरीका भी अर्ज कर देंगे। जोहर या असर में तीसरी रकअत में इमाम बैठ गए, फौरन लुकमा दिया, खड़े हो गए, सजदे सहू होगा या नहीं? अगर लुकमा देते ही खड़े हो गए, तीन बार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह के बराबर भी नहीं बैठे,
तो सजदे सहू नहीं होगा, और अगर इतनी देर बैठ गए कि तीन बार सुभान अल्लाह कह दिया जाए तो फिर सजदे सहू करना पड़ेगा। तो यामत के दिन अल्लाह सबसे पहले हिजाब किससे लेगा? ये बात गालिबन अभी एक दो हफ्ते पहले आई थी, शहीद, कारी और सखी आदमी, ये तीन सबसे पहले पेश होंगे। पूरी उम्मतों में सबसे पहले उम्मत मोहम्मदिया का हिसाब होगा, सारी उम्मतों का बाद में होगा, आदम, ईसा और दाऊद, ये तमाम अंबिया की बाद में सबसे पहले उम्मत मोहम्मदिया, और उम्मत मोहम्मदिया के हिसाब में इनसे शुरुआत होगी। मुफ्ती साहब आप किससे बैत हैं, दरख्वास्त है कि जवाब दे दें। हम और आप इन्हीं चीजों में अटक जाते हैं भाई। मेरा इस्लाही ताल्लुक हमारे उस्ताद और हमारे बड़े और हमारे शेख हजरत मौलाना आकिल साहब से है, ठीक है, तसल्ली हो गई आप हजरात को। तो बहुत मरतबा ये बात आती रहती है, पूछते रहते हैं, तो ठीक है आप भी अपना ताल्लुक किसी ना किसी से बना के रखें। मैं एक बात जो कहा करता हूं, अपने आप को उलमा के पास, बुजुर्गों के पास ले जाते रहें, अल्लाह ने चाहा फायदा होगा। हम भी अपने तौर पर एहतमाम करते हैं कि वक्त निकाल के, चाहे कितनी ही मसरूफियत हो, चाहे कभी कभार निकले, लेकिन बड़ों की खिदमत में हाजिर होना चाहिए, उससे आदमी का फायदा बहरहाल होता है। डिड प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा यूज द दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? क्या हुजूर के सहाबा ने ये जो दुरूद हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका इस्तेमाल किया है या नहीं किया? बिल्कुल किया है, और सैकड़ों हदीसों के अंदर है। अब मैं कितनी हदीसों के हवाले बताऊं, ये तो मैं शुमार नहीं करा सकता। बेशुमार हदीसों के अंदर सहाबा जगह जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहां रसूल का लफ्ज आता था सहाबा उसके साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल करते हैं, और बेशुमार हदीसों में कभी आए हमारे पास में तो इंशाल्लाह बहुत सारी रिवायातें वहां दिखला देंगे। अगर किसी की दाढ़ी घनी हो तो क्या वजू करते वक्त उसको पूरी गीली करना जरूरी है अंदर तक या नहीं? अगर घनी दाढ़ी है और खाल बाहर से अंदर की दिख नहीं रही तो बस बाहर बाहर बालों पे पानी डालने खाल तक जरूरी नहीं है, और अगर इतनी हल्की सी दाढ़ी है कि खाल बाहर से नजर आती है, साफ दिख रही है, तो फिर खाल तक, जड़ों तक पानी पहुंचाना जरूरी है। तो बस ये है हुक्म दाढ़ी का, इसको याद रखें। अगर कोई दावत करे तो रोजा तोड़कर दावत कबूल करें या ना करें, दावत ना छोड़े। ऐसा हो सकता है हम बिरयानी छोड़ दें, बिरयानी के साथ रसगुल्ला भी जाएगा बिना वजह बेचारा, वो भी नजर होगा। अगर कोई आदमी रोजे से हो और कोई अहम दावत है जिसमें शिरकत हमारे लिए जरूरी है, या कोई रिश्तेदारी का या किसी के खास हक का मामला है और नफली रोजा है, तो बंदा तोड़ सकता है, इजाजत है शरीयत की तरफ से अपने मुसलमान भाई की दिलजोई के लिए। कोई मेहमान आपके घर आ गया, आपका रोजा है, लेकिन अब अगर उसके सामने रख दिया खाना के खाइए, वो कहेगा आप भी आइए, अजी हम दो रोजेदार हैं, यानी हाँ मैं ही हूं बस खाने वाला, फिर उससे भी नहीं कहा जाएगा। तो आपके लिए हुक्म है आप रोजा तोड़ दें, उसके साथ शरीक हो जाएं, इस रोजे की कजा बाद में कर लें। तो ऐसे मौकों पे शरीयत ने इजाजत दी है, लेकिन फर्ज रोजा नहीं। कभी कोई रमजान में दावत कर दे हम दोपहर में तोड़ के चले जाएं, कि मसला बताया था, फर्ज नहीं है, सिर्फ नफली रोजे के अंदर इजाजत है, फर्ज के अंदर नहीं। पीर जुल्फकार साहब के बयान सुनना कैसा है? कुछ लोग कहते हैं कि इस वक्त में पूरी दुनिया के सबसे बड़े अल्लाह वाले हैं। कमाल है भाई लोगों से, इनके पास तकवा का भी थर्मामीटर है लोगों के पास, लगा के चेक कर लेते हैं कि इसमें कितना तकवा है। जहां तक मामला है बयान सुनने का, बयान सुने हमारे उलमा में से हैं, अकाबिर में से हैं, बाकी ये कि दुनिया के सबसे बड़े बुजुर्ग, ये तो अलावा अल्लाह के कोई नहीं जानता। बाकी अगर कोई कहता है तो मुझे नहीं पता, क्योंकि ये चीज तो वाकई अल्लाह ही जानता है। हो सकता है कि हम किस कोई बंदा ऐसा हो जो आलिम भी ना हो, लेकिन अल्लाह के यहाँ पे वो सबसे महबूब बंदा हो। अल्लाह के यहाँ का मेयार अलग है, हम नहीं समझ सकते, इसलिए ये दावे तो ना करें कि कौन कितना महबूब है अल्लाह के यहाँ।
क्या हदीस में है कि 90 साल की उम्र के बाद गुनाह नहीं लिखे जाते? तो कुछ ही करे तेरे बड़े मियां, कमाल है भाई। ऐसा कोई ऑफर नहीं है कि 90 प्लस होंगे तो आपके गुनाह नहीं लिखे जाएंगे। जब तक जान में जान बाकी है, हम शरीयत के पाबंद हैं, हमें शरीयत पर चलना पड़ेगा, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारें। वाज प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बॉर्न ऑन 12 रबीउल अव्वल। क्या हुजूर अली सलाम की विलादत 12 रबीउल अव्वल को हुई है? इस बारे में उलमा की कोई यकीनी राय है ही नहीं मौजूद। कोई कहता है 8, कोई कहता है 9, कोई कहता है 11, कोई कहता है 12, अलग अलग राय, क्लियर ही नहीं, लेकिन इंतकाल 12 को हुआ है। अब जरा हम सोच लें, अगर हम खुशियां मना रहे हैं तो विलादत तो यकीनी नहीं है, लेकिन इंतकाल हुजूर का 12 को हुआ है, तो सोचेंगे फिर खुशी का क्या मौका बनता है। किस कदर जहालत की बात है कि आदमी ऐसी हरकतें करे। असल वही है, फईन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम। सहाबा जैसा नबी से मोहब्बत करो ना। सहाबा ने कभी भी नहीं आपकी विलादत को मनाया, तो हम क्यों मनाए? क्योंकि हम तो हुजूर को ऐसा ही चाहेंगे जैसे किसने चाहा? सहाबा ने। कुछ लोग ये कहते हैं कि खत का कोई फायदा नहीं, दाढ़ी हो या क्लीन हो। देखें, कुछ लोग क्या करते हैं, खत रख लेते हैं थोड़ा थोड़ा सा, ना पूरा बढ़ाते दाढ़ी को ना क्लीन शेव, तो वाकई इसका कोई फायदा नहीं है। शरीयत के अंदर इसकी कोई अहमियत नहीं। कोई बंदा क्लीन शेव है वो भी गुनाहगार है, कोई बंदा खाली खत रख रहा है वो भी गुनाहगार है। बंदा गुनाह से जब ही बचेगा जब वो शरई दाढ़ी रखेगा, और जब दाढ़ी को वो अपनी कैफियत पे छोड़ देगा। हैव योर आईज सीन जिन, कैन एवरी एनी वन सी इट? क्या आपने कभी जिन को देखा है? क्या कोई देख सकता है? मिलना चाह रहे हैं आप, भेज देंगे, आप जरा नाम लिखवाएं अपना, इंशाल्लाह रात को फिर घर पे मिलेगा वो आप। तो जिन से मिलने का क्या शौक है? ये तो कोई फजीलत की बात नहीं है कि जिन्नात से मुलाकात हुई है। बाकी हमारी हुई है या नहीं है, तो अभी तक तो ना हुई है, ना कोई इसकी फजीलत है मिलने की कि हम जिन्नात से मिलने की ख्वाहिश करें, ये कोई बहुत बड़ा एजाज नहीं है। बाकी वल्लाहु आलम, क्योंकि मदारिस के अंदर तो कसरत के साथ में पढ़ते हैं, तो हो सकता है कोई साथ में पढ़ा वड़ा हो और जिन रहा हो, तो नहीं कह सकते, बाकी यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकते। वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जाने। सुना है कि हाफिज एक हाफिज हिसाब वाले दिन 10 को बख्शवा कर जन्नत में ले जाएगा, क्या ये बात सही है? वजाहत फरमाए। बिल्कुल ले जाएगा, लेकिन कब? जब वो कुरान के तकाजों पे अमल करे। बामल हाफिज, और बेअमल का तो खुद ही खतरा रहेगा, दूसरे को तो क्या ले जाएगा। अगर किसी को एहतलाम हो जाए और वो शख्स पूरे दिन इसी हालत में रहे और इसी हालत में नमाज पढ़ ले, क्या दोबारा पढ़नी पड़ेगी? भाई जाहिर सी बात है, अगर एहतलाम हुआ है, बंदा नापाक है, नमाज पढ़ ली है, नमाज होगी नहीं, दोबारा नमाज को अदा करना पड़ेगा। वॉट इज डिफरेंस बिटवीन इन हराम, नाजायज, नापसंदीदा गुनाह, मकरूह, मकरूह तंजीही, इन सब चीजों में क्या फर्क है? सुन ले, मैंने बताया था सबसे ऊपर क्या होता है? हराम, उसके बाद होता है नाजायज, और उसके बाद होता है मकरूह तहरीमी, और फिर होता है मकरूह तंजीही। ये चार क्वालिटी है। और नापसंदीदा बोला जाता है, ये भी मकरूह तंजीही को बोला जाता है। बाकी हराम किस तरह होगा, नाजायज, ये तफसील है, इंशाल्लाह किसी दिन जब दर्स में ही आएगी मैं दलाइल से समझाऊंगा। तरतीब याद रखें, नंबर एक पर हराम, नंबर दो नाजायज, नंबर तीन मकरूह तहरीमी, और नंबर चार मकरूह तंजीही, ये तरतीब है। तहज्जुद की नमाज का तरीका मर्द और औरत का एक जैसा है या अलग है? कहते हैं कि जितनी रकात होती है उसमें सूरह इखलास जरूरी है। ऐसा कुछ नहीं है, मर्द का भी वही तरीका, औरत का भी। और ये सूरह इखलास का लाजमी समझना हर रकात में या इतनी बार पढ़नी है, ये सब गलत है। जैसे आप आम नफल नमाजें पढ़ते हैं, ऐसे ही तहज्जुद की भी नमाज है, इसका कोई नया तरीका नहीं है। ये दुआ के लिए
मस्जिद के इमाम जब रुकू से उठते हैं दोनों सजदों से बाएं हाथ से पीछे का पल्ला सही करते हैं, तो गलत है ये अमल, उनको बताएं आप और उनसे कहें कि ये आपका अमल गलत है। अगर आपकी ना माने तो उनसे कहें कि भाई आप जाकर के मदरसे में दारुल इफ्ता में मसला पता कर लें, ये अमल नहीं होना चाहिए। मुलाकात करने के लिए हम बहुत दूर से आते हैं, सनीचर को मजमा ज्यादा होने की वजह से मुलाकात नहीं हुई, जरूरी सवाल रह गए। दरख्वास्त है कि हर बंदे को थोड़ा थोड़ा सा वक्त दे दिया करें मुलाकात के लिए। वहां पर आने में अगर आपको कोई पर्सनली बात करनी है तो आप वहां वेट कर लिया करें। जब आखिर में सब लोग उठ करके जाते हैं तो जिसको तन्हाई में बात करनी है वो आखिर में कर लिया करें, तो वो सबसे आसान तरीका है, फिर इंशाल्लाह कोई परेशानी नहीं होगी। कजा नमाजें अगर बाकी रह जाएं तो क्या होगा मरने के बाद? भाई फर्ज रह गया, अब क्या होगा एग्जैक्टली तो अल्लाह ही जानता है, अल्लाह क्या क्या सजाएं देगा, लेकिन फर्ज रह गया तो पकड़ सख्त होगी। इसलिए मरने से पहले अपनी नमाजों का हिसाब हमें मुकम्मल करना चाहिए। There is a doctor who offer namaz in mosque and his patient keep waiting for him. Can he offer namaz at his clinic? Only sunnat ya nafl? पूछा है कि एक डॉक्टर साहब वो नमाज पढ़ने मस्जिद जाते हैं, पेशेंट वहां बैठे रहते हैं और सुन्नत या नफल पढ़ने के लिए मस्जिद, तो देखें सुन्नत या नफल पढ़ने के लिए मस्जिद जाने की कोई फजीलत नहीं है। अगर खाली सुन्नत और नफल का मामला है वहीं क्लिनिक पर मुसल्ला बिछा के पढ़ सकते हैं, सवाब पूरा मिलेगा। बाकी फर्ज नमाज का अगर मामला है तो बेशक फर्ज नमाज के लिए जाएं, पेशेंट बैठे हो कोई फर्क नहीं पड़ता, डॉक्टर भी है तो उसे नमाज पढ़नी है, नमाज जमात से मुआफ नहीं है, तो उसके लिए भी वहां जाना लाजिम और जरूरी है। हाँ अल्लाह ना करे कोई ऐसा सीरियस है कि जान निकलने को है किसी की, तो एक अलग बात है, फिर उसे संभालने में अगर जमात निकल जाए तो यकीनन मुआफ होगा, लेकिन नॉर्मल खांसी नजला बुखार दर्द ये वो सब उसमें डॉक्टर को जाना चाहिए, मुआफ नहीं है। अल्लाह ताला की मगफिरत कैसे हासिल होगी? अल्लाह से मांगते रहें और दुआ करते रहें और नेक आमाल करें, अल्लाह यकीनन माफ फरमाएंगे और मगफिरत करेंगे, क्योंकि अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं फरमाते, अल्लाह के यहां अदल है। मरने के बाद अजाब से बचने के लिए क्या पढ़ें? आप इससे बचने के लिए ईशा के बाद सूरह मुल्क पढ़ने का मामूल बनाएं, रात में सोने से पहले सूरह मुल्क पढ़ें, इंशाअल्लाह अजाब कब्र से हिफाजत होगी। तौबा का तरीका क्या है? तौबा का तरीका आसान है, दो रकत नमाज पढ़ें तौबा की नियत से और अल्लाह से कहें या अल्लाह ये गुनाह किए हैं आप इन गुनाहों को मुआफ फरमा दीजिए, बस अल्लाह मुआफ कर देंगे, कोई बहुत लंबा चौड़ा तरीका नहीं है। फीमेल वॉइस में ना सुनना कैसा है और क्या जायज है? औरत की आवाज में मर्दों के लिए ना सुनना जायज नहीं होगा, क्योंकि जाहिर सी बात है फिर वह आवाज की कशिश में बाद मरतबा आदमी का जहन कहीं से कहीं चला जाता है, इसलिए मर्द के लिए इजाजत नहीं है। अजान तकबीर और हदीस में या तकबीर अजान में रसूलुल्लाह कहना चाहिए या रसूल अल्लाह कहना चाहिए? यह भी बड़ा मसला चल रहा है, ये याद रखना कलमे तैयबा के अंदर है रसूलुल्लाह और कलीमे शहादत में है मुहम्मदुर, एक जगह है मुहम्मदुर और एक जगह है मुहम्मदर। कलमे तैयबा अगर हम पढ़ रहे हैं वहां पे पढ़ेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मदुर, और अगर कलीमे शहादत पढ़ रहे हैं वहां पढ़ेंगे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर, यहां पे मुहम्मदर रसूलुल्लाह इस तरह से पढ़ा जाएगा। तो एक जगह मुहम्मदुर है और एक जगह मुहम्मदर है, कलमे तैयबा में पेश है और कलमे शहादत में जबर है। इस्लाम में किसी मुसलमान का झूठा खाना या पीना जायज है या नहीं? बिल्कुल जायज है भाई, मुसलमान का झूठा खाना पीना जायज ही नहीं है, बल्कि हमारे यहाँ जमात में आप नहीं गए जिसने पूछा है, जमात में इकराम में मुस्लिम में एक प्लेट में खाना खाओ साथ में, तो ये कोई अच्छी चीज है। एक दूसरे का झूठा अगर कोई खा ले
तो कोई हरज नहीं है, जायज है। अलबत्ता वो फजीलत नहीं है, क्या कहते हैं कि मोमिन के जूठे में शिफा है, ये गलत जोड़ दिया। किसी का दिल नहीं करता जूठा क्या ना खाए, कोई मना नहीं है। किसी का दिल कर रहा है मैं खा लूं तो खा सकता है, यानी टोटल आपकी चॉइस पर है, जैसा दिल करे आप वैसा करें, शरीयत में इसमें कोई पाबंदी नहीं लगाई गई। औरतें मैयत वाले घर में बैठी हुई बातें करती हैं, कोई घर में आकर सलाम कर दे तो फौरन बोलती हैं कि मैयत वाले घर में सलाम नहीं करते। कमाल है इन औरतों से, बैठी हुई बातें कर रही है, सलाम कर दिया तो सलाम नहीं करते। भाई सलाम करना बिल्कुल सही है, बातें करना मना है। मैयत वाला घर हो या जिंदो वाला घर हो, सलाम तो हर जगह है, कब्रिस्तान में जाके नहीं करते सलाम, वहां तो पूरी हुकूमत मैयत होगी है। तो घर में अगर मैयत रखी है तो क्या परेशानी है, तो हर जगह सलाम है, जिंदों को भी मुर्दों को भी हर जगह सलाम करना चाहिए। मालूम ये करना है नमाज पढ़ते वक्त हाथों को कितना छुपाना चाहिए, औरत के लिए अपने हाथों को गट्टों तक का सतर है, गट्टों तक तो छुपा के ही रखना चाहिए, बाकी अगर आगे की हथेलियां और उंगलियां जाहिर हो जाएं तो फिर कोई हरज या गुनाह नहीं है, नमाज अदा हो जाएगी क्योंकि वो हिस्सा सतर में शामिल नहीं है। दुआ फरमा। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين। या अल्लाह इस वक्त में हमारा यहाँ पे जमा होना और बैठना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। अल्लाह जितनी बातें इस मजलिस के अंदर बताई गई हैं, अल्लाह कहने वाले को भी और सुनने वालों को भी अमल की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हम सबको सहाबा के नक्शे कदम पे चलने वाला बना। अल्लाह हमें नबी से और सहाबा से मोहब्बत नसीब फरमा। अल्लाह हमें हमारा हशर सहाबा और नबियों के साथ में फरमा। अल्लाह हमारा हशर सहाबा के साथ में फरमा। अल्लाह हम सबको सहाबा से सच्ची मोहब्बत नसीब फरमा। अल्लाह जिनको आपने ईमान का मेयार करार दिया है, अल्लाह हमें उस मेयार पे पूरा उतरने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हर तरह की गुमराही से हमें महफूज फरमा और हमारा खातिमा ईमान पे फरमा। ए अल्लाह हम सब की मगफिरत फरमा। अल्लाह हम सब की मगफिरत फरमा। अल्लाह हम सब की आखिरत को आसान फरमा और दुनिया में भी सुकून अता फरमा। मेरे मौला इतने सारे मजमे में सब आपके सामने जिन्होंने हाथ फैलाए हैं, अल्लाह हम हर एक की जरूरत को अलग अलग नहीं मांग सकते, लेकिन अल्लाह आपको तो पता है किसने हाथ फैलाए हैं और किसको क्या चाहिए है। मेरे मौला जिसने भी आपके सामने यहां हाथ फैला रखे हैं, अल्लाह उसकी जो भी जरूरत हो मेरे मौला अपने खजाने गैब से वो पूरी फरमा। अल्लाह जो जो चोट चाहता है, अल्लाह अगर वो चीज जायज हो और सही हो और उसके हक में नफा बख्श हो तो आता फरमा। अल्लाह हमने जो मांगा है अता फरमा और जो रह गया वो बगैर मांगे नसीब फरमा। हमारी इन तमाम दुआओं को सरवरे दो आलम जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में कबूल फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन या रब्बल आलमीन।